Hello everyone, welcome to the online session of clinical examination for FCPS Cardiology 2020. My name is Dr. Haseeb Raza and I am working as Cardiac Electrophysiology Fellow at the National Institute of Cardiovascular Diseases, Karachi. Today, we are going to have a discussion for the FCPS Cardiology TOTH exam-oriented basic electrophysiology and pacemaker ECG session. And for this session, I have invited Dr. Shehzad Tawab Sahab. Dr. Shehzad is FCPS Medicine, FCPS Cardiology, Cardiac Electrophysiologist, and currently he is working as Assistant Professor of Cardiology. He is also CBSP examiner. So for this very important session, let us greet our speaker. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर शहजाद, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर शहजाद तवाब. थैंक यू डॉक्टर फॉर इनवाइटिंग मी एंड फॉर द इंट्रोडक्शन. माय टॉक टुडे इज जस्ट बेसिक्स ऑफ कार्डियक इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी एंड इट इज फॉर द बिगिनर्स, सो द टॉक इज गोइंग टू बी वेरी बेसिक. But you may interrupt me and stop me wherever you want more further clarification about the basic EP strips. So let me share my presentation with you. Yes, sir. Please share your presentation. And meanwhile, I will request our participants to be as much interactive as they can. From the first webinar, aap sab log mujhse request kar rahe the ki we want to, you want this EP session, so here we are today and you can ask any question from Dr. Shehzad. درمیان میں بھی آپ question کر سکتے ہیں. I will be looking at the chat session اور میں on and off سے سوالات پوچھتا رہوں گا, اور جب سر اپنی presentation ختم کریں گے at the end بھی آپ کے سوالات کے جتنے بھی سوالات ہیں ان سب کے جوابات لینے کی میں کوشش کروں گا. So sir, Dr. Shehzad, please over to you. Thank you very much Dr. Haseeb. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I hope I'm clear to everyone, and wherever I'm not, please interrupt me. So this is a ECG of a young person presented to emergency, and we often get such ECGs in a TOCS exam as well. So anyone from the audience would like to comment what we can see in this? Okay, so very nice ECG, neat and clean findings. And I hope that everyone will be able to dig out all the ECG findings. Very important, high yield ECG. Okay, so I'm not going to name the doctors. I'm just going to give you the overview ke hum kis taraf participants hamare kis taraf soch rahe hain. Short PR interval, WPW. Another comment is hyperkalemia. Another comment is early repolarization too. WPW पे ज़्यादा सोच रहे हैं. 4-5 comments हमारे पास WPW क्या हैं? Very good. So we agree that the PR interval is short, but can we identify or try to identify what type of pathway we expect here? Okay. So कौन सा, अगर आप WPW सोच रहे हैं तो क्या आप बता सकते हैं कि pathway कौन सा है, किस side पर है? Q waves into 3 and AVF. Sir, इस पे भी आप जरा रोशनी डालेगा. Q waves into 3 AVF में बताया उन्होंने. Okay. Septal pathway बोल रहे हैं, right sided बोल रहे हैं. एक comment है जी, orthodromic pathway. Okay. Type B right sided posterior septal. So I think Dr. Shahad, we are getting an idea कि हमें थोड़ा सा बताना पड़ेगा. क्योंकि राइट साइड भी बता रहे हैं और कुछ जो है वो लेफ्ट साइड भी बता रहे हैं, तो बिल्कुल बेसिक से बताना पड़ेगा सर. बिल्कुल सही है. सो ये एग्जैक्टली सॉर्ट ऑफ टीजर था, ये इसको रखा ही हमने इसलिए था ताकि हम यहाँ से स्टार्ट लें और अभी हम इसको आगे पे डिटेल से डिस्कस करना शुरू करते हैं. सो पाथवेज को डिफाइन करने के लिए बहुत सारे एल्गोरिदम्स हैं, बहुत से लोगों ने इस पर काम किया. पुराना जो हमारा एरुडा जैकमैन वो था क्राइटेरिया, उसके बाद कुछ मजीद फर्दर लोगों ने इस पर एलैबोरेट किया. इट्स अ बिट कॉम्प्लेक्स, सो वी हैव ट्राइड टू मेक इट सिंपल.
कि आपको बस मोटी मोटी चीज़ें पता लग जाएं और आप एक ब्रीफ उसका अंदाज़ा लगा सकें. ऑफ कोर्स कोई सर्टेनिटी से इस चीज़ के बारे में हम नहीं कह सकते, लेकिन अगर हम इसको बहुत ज़्यादा ओवर सिंप्लीफाई करें और बहुत ही आसान बनाने की कोशिश करें, जिसमें ऑफ कोर्स थोड़ी सी गलती भी होती है, बट इफ़ यू वांट टू गेट क्लोज ना, तो सिंपलर बस यही है कि सबसे पहले आप V1 को देखें और V1 में देखें कि आर वेव आ रही है कि नहीं आ रही, क्यू वेव है कि आर वेव है. इफ देयर इज एन आर वेव इन V1 पॉजिटिव डेल्टा हो तो चांसेस हैं कि वो लेफ्ट साइडेड पाथ वे है, और अगर आपको एक नेगेटिव डेल्टा V1 में मिल रहा है तो पॉसिबिलिटी है कि ये लेफ्ट साइडेड है, राइट साइडेड है. सो V1 हमें हेल्प कर देगी लेफ्ट साइडेड और राइट साइड को डिफ्रेंशिएट करने में. जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज हम देखेंगे इसके बाद, अगर सपोज राइट साइडेड है तो अब सेप्टल है तो उसमें सेप्टल पाथवे में V1 नेगेटिव होगी डेल्टा और पॉजिटिव डेल्टा होगा V2. इसी तरह से हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो फर्स्ट वो है वो V1 को देखना है कि V1 में हमारी मॉर्फोलॉजी कैसी आ रही है. नेक्स्ट अगर V1 में नेगेटिव है और नेक्स्ट V2 पॉजिटिव डेल्टा आ जाता है तो इट मीन्स कि सेप्टल पाथवे है. उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये इंटीरियर है कि पोस्टीरियर है. अगर पोस्टीरियर है तो नेगेटिव डेल्टा मोस्टली 2-3 AVF में आएगा, और इंटीरियर अगर है तो पॉजिटिव डेल्टा 2-3 AVF में आएगा. सो ये मोर और लेस सिंपलर तरीन तरीके से अगर हम इसको लेके चल सकें तो ये डिफ्रेंशिएट करने का तरीका है. सो अगर हम इस तरीके से इसको दोबारा से देखें तो हमारे इधर V1 में नेगेटिव डेल्टा है और ट्रांजिशन हो रही है V2 में, सो इट इज़ अ सेप्टल पाथवे एंड देन इट इज़ नॉट अ लेफ्ट साइडेड पाथवे क्योंकि आर वेव नहीं है, सो इट्स राइट सेप्टल. और अगर हम 2-3 AVF को देखें तो इसको अगर हम देखें तो इसमें हमें नेगेटिव डेल्टा मिलता है, सो ये राइट पोस्टर सेप्टल पाथवे होगा अगर हम इस तरीके से इसको देखें. ये ओवर सिंप्लीफिकेशन है, ऑफ कोर्स इसमें थोड़ी सी बाज़ुकात बात पे 100% उसको नहीं भी फॉलो करेंगे, लेकिन सॉर्ट ऑफ ये हमें आसानी जरूर देगी इसको करने में. सो अगर हम एक और इसी चीज देखें, इसी बात को मद्देनजर रखते हुए, तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? ओके, सो हियर वी हैव अनदर ईसीजी. थोड़ी सी मुझे आई डोंट नो, शायद मुझे डिम नजर आ रही है, लेकिन आई होप के सारे जो हमारे कैंडिडेट्स हैं दे विल बी एबल टू सी देम है. आई फुली एग्री, लेकिन ये थोड़ा वर्क करें मे बी. ओके, ठीक सर, बिल्कुल ठीक है. सो वी आर गेटिंग द रिस्पांस नाउ. ओके, सो लेट मी टेल यू व्हाट आर दे सेइंग. लेफ्ट साइडेड पाथवे जी, लेफ्ट एंटीरियर लैटरल पाथवे, लेफ्ट एंटीरियर लैटरल पाथवे, लेफ्ट साइडेड पाथवे, और दो तीन और लेते हैं एंटीरियर लैटरल. ओके जी, बिल्कुल ठीक है. तो हमें एक आइडिया हो जाएगा कि we are on the same page. left anterior WPW type A. sir मैं आपसे बिल्कुल मुझे आप बताएंगे इसी चीज को, साथ ये भी कवर कीजिएगा कि सिर्फ टाइप ए टाइप बी लिख देना काफी है एग्जाम के अंदर या एंटीरियर लैटरल पोस्टीरियर सेप्टल सब बताना जरूरी है? आई थिंक जितना हम ज्यादा बेहतर बता सकें वो इंपॉर्टेंट है. कीज में आमतौर पे टाइप ए टाइप बी करके नहीं आ रहा होता, पोस्टीरियर सेप्टल लेफ्ट पोस्टीरियर सेप्टल ये राइट पोस्टीरियर सेप्टल लेफ्ट एंटीरियर लेफ्ट पाथ पे एटलीस्ट लेफ्ट और राइट, और उसको फिर आगे डिटेल में हम जहाँ तक जा सकें उतना बेहतर है. टाइप 1 टाइप 2 डज नॉट गिव यू कंप्लीट पिक्चर. ओके, टाइप ए और टाइप बी का नहीं होता, आप बताएंगे कहाँ पे है. बिल्कुल ठीक है. मोस्टली दे आर ऑन द लेफ्ट साइड एंड एंटीरियर सेप्टल. ये सर जो मोर देन 90% का जवाब है इसी चीज के बारे में वही है. और सर काइंडली पिछले इसी चीज के अंदर वो जो 2-3 AVF के अंदर डेल्टा वेव कॉमेंट आया था ना, उसको भी जरा बता दें कि वो सॉरी क्यू वेव बताया हुआ था ना, वो नेगेटिव डेल्टा है एक्चुअली, वो क्यू वेव नहीं है. तो ये बड़ा धोखा खाते हैं बच्चे क्लिनिकली भी एमरजेंसी. आपके पास थोड़ी सी ब्रेक कर दी है सर. अब आ रही सर आवाज? बताइएगा जी सर. जो लास्ट ईसीजी थी उसमें मैं चाह रहा था आप थोड़ी सी रोशनी डाल दें 2-3 AVF के अंदर जो क्यू वेव्स का एक कमेंट आया था हमारे पास. जी अब क्लियर हो गया. क्लियर हो जी. पिछली ईसीजी के अंदर पिछली ईसीजी में लीड 2-3 AVF के लिए कमेंट आया हुआ था कि ये क्यू वेव है, हालांकि वो नेगेटिव डेल्टा वेव है. सर इस पर थोड़ा सा बता दीजिएगा, गाइड कर दीजिएगा, क्योंकि ये बड़ा गलत हो जाता है जवाब लोग पिक कर लेते हैं, उसको इन्फीरियर वाला MI बना देते हैं. जी बिल्कुल. सो उस पर भी हम आ जाते हैं. मैं पहले इसका थोड़ा सा एक्सप्लेन कर, ठीक है सर. अभी ये हुआ तो ये इसमें वही हमारी
अगर हम B1 को देखें, एक तो शॉर्ट PR है ECG में, ये तो अपेरेंट है. देन वी हैव अ डेल्टा वेव दैट वी नो. थर्ड ये है कि हमारा आर वेव आ रही है B1 में, ठीक है. सो यहाँ से हमें ये पता लग गया कि लेफ्ट साइडेड पाथ वे है. अब अगर हम सो वी नो दैट इट्स लेफ्ट साइडेड पाथ है, और अगर हम इधर देखें D2 में, तो यहाँ जो पहले हमें उसमें नेगेटिव डेल्टा वेव मिल रही थी, यहाँ हमें एक पॉजिटिव अपवर्ड स्लर मिल रहा है, जो कि इंडिकेट करता है कि ये एंटीरियर साइड पर है. सो दिस वॉज अ यंग जेंटलमैन हु हैड लेफ्ट फ्री वॉल पाथवे जो कि एंटीरियर के करीब था. और अगर हम अपने पिछली स्लाइड्स में से देखें, तो लेफ्ट फ्री वॉल में आर मोर देन एस है और नेगेटिव एल्टेनमेंट भी है. सो अगेन अनदर ECG जिसमें हम यही दिखा रहे हैं ऑफ सिमिलर टाइप, इसमें भी वी हैव लेफ्ट साइडेड पाथवे विद आर वेव्स इन B1 एंड पॉजिटिव डेल्टा, जो इसमें और भी ज़्यादा क्लियर हमें नज़र आ रहा है इन D3 एंड D8. अगर हम पीछे वाले उस पर चले जाएँ जो हमारी ECG थी, तो अगर हम यहाँ अब आके उसको देखें, तो हमारा यहाँ क्लियरली नेगेटिव डेल्टा हमें नज़र आ रहा है जाता हुआ. तो शॉर्ट PR के साथ नेगेटिव डेल्टा, सो इट पॉसिबिलिटी हमारी हमेशा पाथवे की तरफ ही जाती है, ठीक है. सो दिस इज अ ब्रीफ अबाउट बेसलाइन ECGs विद लेफ्ट एंड राइट पाथवे. टॉक्स में कभी कभी ये आ सकती हैं, सो हम डेफिनेटली एक आधी होती है ECG हर टॉक्स में जो पाथवे की होती है, तो आप उसको क्लियरली एलेबरेट करके जरूर लिखें और उसको सिर्फ Type 1, Type 2, Type 3, Type 4 भी करके नाम उसमें करें. सो दिस इज एन EP ट्रेसिंग. कमिंग टू EP ट्रेसिंग, ये बहुत इम्पोर्टेंट है जो इसकी इंटरप्रिटेशन. इसको आप गौर से देखें, अगर कोई इसको एक्सप्लेन करना चाहे तो वो बहुत ही अच्छा होगा. Is that possible, Asif sir? Okay, sir, I will try. सो वी हैव एन EP ट्रेसिंग, और मैं चाहूँगा कि कोई वॉलंटियर हो जो हैंड रेस करे और मैं उनको ऑनलाइन ले सकूँ. इफ देर इज एनी वॉलंटियर वी विल बी हैप्पी टू टेक हिम और हर. एंड मीन वाइल अगर कोई चैट बॉक्स के अंदर हमें बताना चाहे कि क्या शो हो रहा है और नॉर्मल वैल्यूज क्या हैं, तो डेफिनेटली वो भी हम अप्रिशिएट करेंगे. सो इफ देर इज एनी वन हु वॉन्ट्स टू वॉलंटियर, let me take a look. Okay. So aaj I don't know if there is any connectivity issue on their end or they are more towards inclined towards the chat box aur voluntary karte hue ghabra rahe hain. Acha bhi ghabrana nahi hai, ye to hamare prime minister ne bhi keh diya hai ki aapne bilkul nahi ghabrana, aur jo galti aapne karni hai wo aap abhi kar le, ye main samjhane ke liye kaha karta hu. कमेंट में आया सर EP is difficult, आप हमसे ना पूछें. वही आपसे ही पूछना है हमने. और आपकी आसानी को पैदा करने के लिए डॉक्टर को स्पेशली मैंने पहले दिन से सर को अपने जहन में रखा हुआ था कि मैं खुद नहीं प्रेजेंट करूंगा, डॉक्टर शहजाद को मैं इंगेज करूंगा, क्योंकि वो पिछले 4-5-6 सालों से रेगुलरली सेशंस करवा रहे हैं और उनसे बेहतर कोई नहीं जानता कि कैसे आप लोगों के दिमागों के अंदर ये बातें बिठानी है. तो घबराना नहीं है, इट इज़ बेटर आप यहाँ गलत बोल रहे हैं, गलत बताते हैं, कोई पास फेल नहीं हो रहा, बजाय इसके कि आप एग्जाम में जाके गलत बताएं. और हर किसी को डॉक्टर शहजाद जैसा एग्जामिनर भी नहीं मिलेगा, ये भी मैं आपको बता दूँ, लकी होते हैं जहाँ पे डॉक्टर शहजाद बैठे होते हैं. सर आई थिंक आपको जो है ना वो जीरो से बताना पड़ेगा, बच्चे जो है ना वो इंतजार कर रहे हैं कि ओके. सो लेट्स गो अहेड. इसमें सबसे पहले जो हमने देखना है, इसे एक तो परेशान नहीं होना, देख के हमने इसमें सारा कुछ सारी इसकी जो आप समझते हैं डिकोडिंग है वो साइट पर हुई हुई ऑलरेडी. सो वी हैव ऑल दी इंफॉर्मेशन अवेलेबल हेयर कि किस चैनल को हम देख रहे हैं. सो सबसे पहले हम देखते हैं कि पहली जो तीन ट्रेसिंग्स हैं वो हमारी ECG है, ठीक है. सो दिस इज Lead 1, ये Lead 1 चल रही है, दिस इज Lead 2 और दिस इज B1, ठीक है. सो अब इसमें दूसरी जो चीज़ है, इट लुक्स अ बिट ऑड, डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्मल ECG. तो ये क्यों है डिफरेंट नॉर्मल ECG से? इसलिए है कि हम बहुत तेज़ी से चला रहे हैं, हमने नॉर्मल ECG को बहुत ज़्यादा तेज़ चलाया. तो जब बहुत ज़्यादा तेज़ चलाएंगे तो कॉम्प्लेक्सेस हमें ब्रॉड लगेंगे. सो ये इसलिए ब्रॉड नहीं है कि ये कोई ब्रॉड कॉम्प्लेक्स है कि कार्डिया या कुछ है, इसलिए ब्रॉड है कि हम इसको इस मशीन में तेज़ी से इसको चला रहे हैं.
एज कम्पेयर टू 25 mm/s जो हम नॉर्मल चलाते हैं ये 100, तो इसलिए हमें कॉम्प्लेक्सेस ब्रॉड रखने हैं। फ़ायदा क्या है इस ECG का, इसमें हमें एक्सेस मिल जाएगा, हमें पता लग जाएगा कि राइट बंडल है, लेफ्ट बंडल है, कोई चेंज आ रही है एक्सेस में कि नहीं, और इस तरह की डिफरेंट इन्फॉर्मेशन। और साइमल्टेनियसली हमें एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात ये पता लगेगी कि हमें ये पता होगा कि हमने अपने वीज कहाँ से ट्रैक करने हैं, कि हमारी वेंट्रिकुलर जब कॉन्ट्रैक्शन आ रही है जो भी हम जिसे कह रहे हैं वो हमने कहाँ से ट्रैक। तो सबसे पहले पहले तीन पैनल्स जो हैं हमारे ECG के, ठीक है। अब नेक्स्ट जो अगर आप इसको पढ़ें तो इस पर HRA डिस्टल लिखा हुआ है। सो ये हाई राइट एट्रियम में कैथेटर है और उसका उसके डिस्टल वाला पोर्शन हमें बता रहा है। सो ये हमें क्या बता रहा है, हाई राइट एट्रियम की ट्रेसिंग है। हाई राइट एट्रियम की ट्रेसिंग जो है ये हमारी पी वेव के साथ कॉरेस्पॉन्ड करेगी, कि जब हमारी पी वेव जहाँ आनी है वो हमारी HRA की ट्रेसिंग है। सो आप समझ लें कि ये पी वेव्स हैं या राइट एट्रियम की ट्रेसिंग्स हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारी इम्पॉर्टेंट है ये हिस प्रॉक्सिमल और हिस डिस्टल। इसमें हमारे लिए इम्पॉर्टेंट हिस डिस्टल है, उसकी वजह ये है कि इसमें हमें बहुत ही यूनिक किस्म की ट्रेसिंग मिलेगी जिसमें तीन डिफ्लेक्शन हैं। सो फर्स्ट डिफ्लेक्शन इज ए डिफ्लेक्शन जो कि हमारी पी वेव के साथ कॉरेस्पॉन्ड करती है। सेकेंड डिफ्लेक्शन इज हिस डिफ्लेक्शन जो कि सिर्फ इसी लीड में आएगी और कहीं नजर नहीं आएगी आमतौर पर। एंड द थर्ड डिफ्लेक्शन इज वी, सो दिस इज ए एच एंड वी। अगेन इफ यू फॉलो इट, सो वी हैव ए, वी हैव एच एंड वी हैव वी। सो वी हैव थ्री डिफ्लेक्शंस दैट वी कैन सी इन हिस। हिस बहुत इंपॉर्टेंट है, सो हिस डिस्टल आपने आइडेंटिफाई करके ही फौरन उससे आप डिफ्रेंशिएट करेंगे कि इसमें क्या क्या नज़र आ रहा है। उसके बाद हमारी कॉरोनरी साइनस की ट्रेसिंग्स हैं। कॉरोनरी साइनस में हम 10 ट्रेसिंग्स लेते हैं, कॉरोनरी साइनस 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8, 9 and 10। सो ये दो दो वर्ड्स क्यों हैं, 1, 2 क्यों है, 3, 4 क्यों है, 5, 6 क्यों है, 7, 8 क्यों है, इसलिए कि हम जो आम आप ECG लेते हैं जैसे लीड 1 लेते हैं तो आप दो इलेक्ट्रोड्स के दरमियान लेते हैं, इसी तरह से लीड 2 या लीड 3 लेते हैं तो वो दो इलेक्ट्रोड्स के दरमियान लेते हैं। सो ऐसी ECG को हम बाइपोलर ECG कहते हैं। तो ये भी उसी तरह की ECG है, हम इसको इलेक्ट्रोग्राम्स कहेंगे क्योंकि हार्ट के अंदर। तो यहाँ भी ये दो दो इलेक्ट्रोड्स जो हैं उनके दरमियान में जो रीडिंग आ रही है ये उसको रीड कर रही है। सो ये कॉर्निक साइनस 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8, 9 and 10। सो इसमें दो डिफ्लेक्शन हमें नजर आती हैं, ए और वी। द फर्स्ट डिफ्लेक्शन जो हमारे ए के साथ कॉरेस्पॉन्ड करती है वो ए है, और सेकेंड डिफ्लेक्शन जो वी के साथ कॉरेस्पॉन्ड करती है वो बी है। सो इसको ट्रैक करने का तरीका भी यही है कि हमने QRF से जहाँ से आपने छोड़ा था। हम लोग यहाँ तक पहुँचे थे। सो हमने देखा कि ये जो कॉर्निक साइनस की रीडिंग्स हैं ये दो दो हैं, यहाँ दो डिफ्लेक्शन हमें मिल रही हैं, ए भी मिल रहा है और बी भी मिल रहा है, और फिर उसके बाद राइट वेंट्रिकुलर की डिफ्लेक्शन है आर बी। ये वो कैथेटर जो कि राइट वेंट्रिकुलर में है उसका इलेक्ट्रोग्राम है, और फिर नीचे एब्लेशन वाला अगर उसमें होगा। सो अभी थोड़ा सा आपको ये कन्फ्यूजिंग लगेगा, लेकिन अभी मैं आपको नेक्स्ट जो स्लाइड्स हैं एक दो उसके बाद आपको ये क्लियर होना शुरू हो जाएगा, एंड वी विल कम बैक टू इट अगेन एज वेल। तो ये एक नॉर्मल EP ट्रेसिंग है। एक शख्स में जब आप EP के कैथेटर्स डालेंगे तो ये रिकॉर्डिंग आएगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कैथेटर्स आपने कहाँ कहाँ रखे हुए हैं और ये इस तरह की ट्रेसिंग उसमें से क्यों आ रही है। सो लेट्स एक्सप्लोर दैट एंड वी कैन कम बैक। बिफोर दैट हम सिर्फ एक चीज़ हम जरूर डिस्कस कर लेंगे कि यहाँ हमें AH और HV इंटरवल बड़े आराम से हम मेजर कर सकते हैं। सो AH इंटरवल आमतौर पे PR के साथ कॉरेस्पॉन्ड करता है, आप समझ लें। तो AH इंटरवल जो है ये A और H के दरमियान,
और एच वी इंटरवल एच और बी के दरमियान का इंटरवल, ठीक है। सो आमतौर पे ए एच वी इंटरवल जो है 50 टू 120 मिली सेकेंड होता है और एच वी इंटरवल इज 35 टू 55। सो अब अगर हम थोड़ा सा वही पिछली इंफॉर्मेशन लेकर वापस इसकी तरफ आए तो ये हमारी इलेक्ट्रोड्स हैं जो हमें फ्लोरोस्कोपी में नजर आ रहे हैं। सो इसमें अगर हम देखें तो ये वाला व्यू आर ए व्यू है और ये वाला व्यू एल ए व्यू है। क्या कैसे पता लगाएंगे हम कि आर ए व्यू में हमारा जो आर वी कैथेटर है वो बहुत अच्छा नजर आ रहा होता है, ठीक है, और जो एल ए व्यू है उसमें हमारा हिस कॉर्नियल साइनस कैथेटर सॉरी वो बहुत अच्छा नजर आ रहा होता है, ठीक है। अच्छा, अब सबसे पहले हम आर ए व्यू में आर वी कैथेटर की बात करते हैं कि उसमें क्या। सो ये हमारा जो है ये आर वी कैथेटर है एंड इट्स अ डेकापोलर कैथेटर सॉरी क्वाड्रीपोलर कैथेटर और ये राइट वेंट्रिकल का है, ठीक है। उसके बाद बाकी कैथेटर्स जो इसमें नजर आ रहे हैं ये राइट एट्रियम का कैथेटर है, ये हिस कैथेटर है जो हिस के ऊपर पड़ा हुआ है और ये कॉर्नियल साइनस का है। सो आर ए का कैथेटर में एक दो तीन चार पोल्स हैं, हिस के में एक दो तीन चार पोल्स हैं, आर बी में एक दो तीन चार पोल हैं, तो ये क्वाड्री पोलर कैथेटर्स कहलाएंगे। जबकि कॉर्नियल साइनस के कैथेटर में 10 पोल्स हैं। अगर हम इधर एलियो व्यू में आए तो ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो ये 10 पोल्स हैं और ये कॉर्नियल साइनस का कैथेटर। सो कॉर्नियल साइनस कैथेटर की निशानी ये है कि इसके 10 डॉट्स हैं और 10 डॉट्स का मतलब ये है कि ये 5 रिकॉर्डिंग्स ले सकता है, सी एस वन एंड टू, ये सी एस थ्री फोर, ये सी एस फोर फाइव, ये सी एस सेवन एट और सी एस नाइन का। सो ये कॉर्नियल साइनस का कैथेटर, ठीक है। सो ये हमें दो इन्फॉर्मेशन मिली कि आर ए व्यू में हमें आर वी कैथेटर अच्छा नजर आ रहा है और उसके साथ हिस, और लेफ्ट साइडेड व्यू एल ए व्यू में कॉर्नियल साइनस कैथेटर अच्छा नजर आ रहा है प्रॉपर उसमें से। सो हमें यहाँ से पता लगा कि इन कैथेटर से हमारी रिकॉर्डिंग जो हैं वो जनरेट हो रही हैं। अगर हम एनाटॉमी को देखें कॉर्नियल साइनस के तो यहाँ हमें चीज़ें क्लियर होना शुरू होती हैं कि ये ऐसा क्यों था जो हमने कैथेटर्स रखे हुए थे। सो कॉर्नियल साइनस की एक यूनिक जगह है हार्ट में, ये लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में पाया जाता है। सो ये एल ए और एल बी के बीच में है और ये एट्रिया और वेंट्रिकल की रिकॉर्डिंग्स जो हैं दोनों को रिकॉर्ड करेगा। सो ये ए को भी रिकॉर्ड करता है, एट्रिया को भी देख रहा होता है और ये वेंट्रिकल को भी देख रहा होता है। और इसकी दूसरी यूनिक बात यह है कि ये लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के दौरान सारे जितना भी एरिया है उसमें एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान बैठा हुआ है। तो इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे ये फ़ायदा होगा कि जब हम इसमें कॉर्नरी साइनस का कैथेटर डालते हैं तो कॉर्नरी साइनस का कैथेटर जो है वो यहाँ से रिकॉर्डिंग्स रिकॉर्ड करना शुरू कर देता है और कहीं भी पाथवे है, कहीं भी लीक है करंट का, तो वहाँ से वो फौरन पता लग जाएगा कि करंट यहाँ से एक पाथवे है, वहाँ का जो ए वी इंटरवल है, क्योंकि एट्रिया से जल्दी से करंट वेंट्रिकल में चला जाएगा वहाँ से, तो उसका ए वी इंटरवल शॉर्ट हो जाएगा। तो ये एक ये एल ए व्यू में, इसीलिए हमें आपने देखा होगा कि एल ए व्यू में हमें कॉर्नियल साइनस का कैथेटर बहुत अच्छा नज़र आता है, इसके 10 के 10 पोल्स नज़र आते हैं और ये आर ए व्यू। सो इफ़ वी गो बैक टू आर प्रोजेक्शन जो हमारी फ्लोरो की थी, तो ये हमारा एल ए व्यू है और ये हमारा आर ए व्यू है। सो एल ए व्यू में हम देख सकते हैं कि जो हमारा कैथेटर है वो एल ए लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जितने भी पाथवेज हैं उनको देखने की सलाहियत रखता है। सो अगर हम वापस अब ट्रेसिंग पर आएं तो अब थोड़ी सी शायद आपको इसमें क्लैरिटी हो जाए कि जो कॉर्नियल साइनस का कैथेटर है उसमें उसके क्या सिग्निफिकेंस है। सो कॉर्नियल साइनस का कैथेटर एक ऐसी जगह पर पड़ा हुआ है जहाँ वो ए को भी देख सकता है और बी को भी देख सकता है, और ए और बी दोनों को देखने की वजह से उसमें ए बी की भी रिफ्लेक्शन आ रही है और बी की भी रिफ्लेक्शन आ रही है, और जहाँ पाथवे होगा वहाँ ये ए और बी एक दूसरे के पास आ जाएंगे। इसका मतलब है कि प्रिसाइसली इस जगह पे करंट लीक
ठीक है, और आप उस जगह पे जाके उसको बंद करेंगे तो वो आपका पाथवे लेफ्ट साइडेड अगर हुआ तो ब्लॉक हो जाएगा. सो ये इसका सिग्निफिकेंस है यहाँ तक. अगर हम फर्स्ट करें एलए और आरओयू को जरा और क्लैरिफाई करना चाहें, तो जैसे एनएक होती है, एनएक में एनएक के दो शीशे होते हैं, इसी तरह से अगर हम हार्ट को काट दें क्रॉस सेक्शन में, तो हमारे पास जो राइट लेफ्ट एनुलस है, माइट्रल एनुलस और ट्राइकस्पिड एनुलस, तो हमारे जितने भी पाथवेज हैं वो इन्हीं एनुलस के इर्द गिर्द होते हैं मोस्टली. सो कॉर्नी साइनस लेफ्ट साइड के जितने भी पाथवेज हैं उनको देख लेते हैं. इसके लिए मैं आपको एक डायग्राम आगे से दिखा देता हूँ, देन वी कैन कम बैक. सो हमारे जितने भी पाथवेज हैं वो हमारे एनुलाई के इर्द गिर्द होते हैं मोस्टली. सो ये लेफ्ट वाला एनुलस है, और ये लेफ्ट एंट्रोलैटरल, लेफ्ट लैटरल, लेफ्ट पोस्ट्रोलैटरल, पोस्टीरियर, और ये सारे कॉर्नी साइनस के इर्द गिर्द चल रहे हैं, और जो राइट हैं वो राइट ट्राइकस्पिड एनुलस के गिर चल रहे हैं. सिर्फ ये एरिया ऐसा होता है जनरली जहाँ पाथवेज नहीं होते, यहाँ ये होता है. तो मोस्टली जो पाथवेज की फ्रीक्वेंसी है वो स्टडी से भी इन्होंने बताई हुई है कि किस उसमें पाए जाते हैं. सो दिस इज द सिग्निफिकेंस कि हम कॉर्नी साइनस का कैथेटर यूज करते हैं, और इसी से आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा कि क्या रीजन है कि हम ये सारे कैथेटर इस सीक्वेंस में यूज करते हैं. सो अभी अगर यहाँ तक किसी को क्लैरिटी नहीं है तो आप उसे रोक के देख लें, डिस्कस कर लें, एंड देन वी कैन गो फॉरवर्ड. बिल्कुल सर. सो आई होप कि आपको बड़ा अच्छा क्लियर बेसिक जो ट्रेसिंग की उसमें वेवफॉर्म्स मिलती हैं. क्वेश्चन है तो इफ देयर इज एनी क्वेश्चन, इफ देयर इज एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क. आई विल वेट फॉर 5 सेकंड्स एंड देन वी विल मूव. ओके, सब क्वेश्चन होने ये कर दिए जी. प्रॉक्सिमल और डिस्टल सीएस का जो कॉन्सेप्ट है सर, उस पर बता दें थोड़ा सा, और राइट साइड पाथवे कैसे पता लगेगा वो थोड़ा सा बता दें. ठीक है, बिल्कुल जी, बस ठीक है. ओके ओके. सो इसमें अगर हम इस वाली ट्रेसिंग में देखें तो सीएस 1-2 जो है ये लेफ्ट साइडेड पाथवे को, ये डिस्टल है, ये इट इज क्लोज टू द एंड. सो ये एंड के करीब है, और 9-10 जो है ये प्रॉक्सिमल हिस के साथ है, ये राइट साइड के पास है. ठीक है, इसको हम क्लियर कर लेते हैं फर्दर अपने उसमें डायग्राम को देख के भी. सो अगर हम इस डायग्राम को देखें तो हमारा CS 1-2 यहाँ है, ठीक है, और हमारा जो CS 9-10 है वो यहाँ है. ठीक है, सो 9-10 ऑस्टियम के पास है CS के, और ये राइट साइड वाली पाथवेज में शॉर्ट हो जाएगा, और CS 1-2 जो है ये लेफ्ट फ्री वॉल के करीब है. ठीक है, सो अगर हम कैथेटर की टिप के पास से स्टार्ट करें तो 1-2 आएगा, और अगर हम पिछले हिस्से से करें तो 9-10 आएगा. ठीक है, सो 1-2 एंड रेस्ट लेफ्ट साइडेड पाथवे का बताएंगे, और 9-10 आमतौर पे राइट साइडेड पाथवे की इंडिकेशन देगा. ठीक है, सो दैट क्लियर्स के लिए हमारी लेफ्ट साइडेड और राइट साइडेड उसमें कैसे पता लगेगा बांध और इनके नंबरिंग में. ठीक है, सो इस ट्रेसिंग में भी ऐसे ही है कि ये जो है CS 1-2 ये लेफ्ट साइडेड पाथवे का बताता है, CS 9-10 हमें राइट साइड, और 9-10 क्योंकि हम देयर इज कोई कैथेटर ऐसा नहीं है हमारे पास जो ट्राइकस्पिड एनालिस के एडके धूल जाए, लेकिन ये फैसिलिटी, ये एडवांटेज हमें लेफ्ट साइड पे जरूर अवेलेबल है. सो लेफ्ट साइड पे तो हम प्रिसाइसली लोकलाइज कर सकते हैं सीएस से कि किस जगह पर पाथवे पड़ा हुआ है. CS 1-2 बता देगा, CS 3-4 में नैरो है तो वहाँ पता लग जाएगा, 5-6 में नैरो है तो वहाँ पता लग जाएगा, लेकिन 9-10 का मतलब ये है कि राइट साइड पर कहीं है. फिर आपको अपना जो एब्लेशन कैथेटर है उसको क्लॉक की तरह घुमा के मुख्तलिफ जगहों पे, इसी तरह जैसे सीएस की रिकॉर्डिंग हैं, ये ए और बी की रिकॉर्डिंग्स लेके देखना होता है कि कहाँ है, और जहाँ हो वहाँ आप एब्लेट कर देते हैं. सो आई होप आई हैव क्लैरिफाइड, वी कैन कम बैक टू इट अगर फिर भी क्लियर नहीं होगा. सो लेट्स कम टू आवर फर्स्ट ट्रेसिंग. दिस इज अ 25 इयर्स ओल्ड फीमेल, केम फॉर ईपी स्टडी फॉर palpitation. What is shown and what is the basis for the diagnosis? इसके कोई आप में से कोई volunteer करेगा?
ओके सो सर आपको आवाज आ रही है मेरी? कैन यू लिसन टू मी? जी सर आवाज आ रही है आपको? जी जी बिल्कुल, मेरे ख्याल वो ब्रेक हो गया था कनेक्शन, सो हाँ लेट्स गेट बिल्कुल बैक टू इट अगेन। जी दिस इज अ ट्रेसिंग, इस पे आप लोग जो भी कमेंट करना चाहें प्लीज कीजिए, कमेंट बॉक्स में देखते हैं और फिर हम इसको डिस्कस भी करते हैं। ओके ओके सर बिल्कुल जी बिल्कुल। सो इफ देयर इज एनी वॉलंटियर आई वुड बी हैप्पी टू टेक हिम। ओके वी हैव वन हैंड रेस्ड। ओके सो आई एम गोइंग टू टेक हिम। डॉक्टर अवैस आर यू देयर? इफ यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ। यस सर, जी अवैस बताएंगे, फाइंडिंग्स बताएंगे, ट्रेसिंग आपने आपने देख ली होगी। यस सर। सो दिस ईपी ट्रेसिंग इज शोइंग दैट द डिस्टल हाई राइट एट्रियम कोरिस्पॉन्ड्स विद द वी एंड द हिस प्रॉक्सिमल इज कोरिस्पॉन्डिंग, यू नो इट इज शोइंग अ सेपरेट स्पाइक। So maybe there is a pathway, most likely it's an orthodromic AVRT. ओके अवैस थैंक यू। वेरी गुड, आपने एफर्ट की, बहुत अच्छी बात है, कोशिश करनी चाहिए। और कोई और दो कमेंट्स, इसमें दो कोई इनपुट कमेंट्स देना में दे रहा चाहेंगी हूँ या? जी सर, दो कमेंट्स में दे रहा हूँ। एक कमेंट आ रहा है जी टेकी कार्डिया शोर है, दूसरा कमेंट आ रहा है एट्रियल एंड वेंट्रिकल एक्टिविटी हैपनिंग एट द सेम टाइम। तीसरा एक और कमेंट है कि शॉर्ट एचवी इंटरवल है, कंसेंट्रिक सीएस है। जी सर प्लीज अब आप कंटिन्यू ठीक है, कीजिएगा। गुड गुड इनपुट। मैं भी अभी जी आई हैव जस्ट सीन द बॉक्स एज वेल, गुड एफर्ट। इसमें बिल्कुल ऐसे ही है। अब अगर हम शुरू से देखना शुरू करें सिस्टमेटिकली, आपने जो भी ईपी ट्रेसिंग देखनी है उसको आपने जल्दी में नहीं देखना, क्योंकि व्हेनेवर यू सी इन अ हरी आपको कोई चीज़ें मिस होने का चांस है। आप शुरू से आराम से तसली से देखें, लीड वन टू थ्री है, लीड वन टू वी वन है, ठीक है। सो इसमें कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही, बिनो के इट्स अ फास्ट रेट टैकीकार्डिया है। सो दिस इज आर एच आर ए, ये हमारा ए है, ठीक है। सो ये हमारे ए कंसिस्टेंटली आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, एक मोटा सा असूल हमेशा कि आप ये देख लें कि क्या एज और बीज बराबर हैं, एज और बीज में कोई फर्क तो नहीं है। सो ऐसा ही है, जितने एज हैं उतने ही बीज हैं। सो हम बी को यहाँ से भी देख सकते हैं, आर बी से भी, और बी को हम साथ साथ ए के साथ ऊपर जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है इससे भी देख सकते हैं। तो जितने एज हैं उतने बीज हैं, सो इसका मतलब है कि एज और बीज में कोई डिस्पैरिटी नहीं है, नंबर वन। नंबर टू बात यह है कि इसमें अगर हम देखें तो ये हमें ये डिफ्लेक्शन नज़र आ रही है। सो ये डिफ्लेक्शन इसकी होने का चांस ज़्यादा है, लाइकली कि ये हिस्ट हो या ये है कि कुछ और। लेकिन दूसरा हम अगर हम देखें तो हमारा जो ए और बी हैं ये दोनों फ्यूज हुए हुए हैं कॉर्निंग साइनस में, ठीक है। अगर हम पिछली ईपी देखें जो हमने फर्स्ट ट्रेसिंग देखी थी उसमें ए और बी दोनों अलग अलग थे। मैं आपको वापस ले जाता हूँ आसानी के लिए कि हम उसको। सो व्हेन वी गो बैक टू आर लास्ट ट्रेसिंग, तो यहाँ हमें ए और बी जो हैं ये ए और बी अलग अलग नजर आ रहे थे कॉर्निंग साइनस, ठीक है। लेकिन अगर हम अब देखें तो हमारे ए और बी फ्यूज हुए हुए हैं। सो हमारे पास जितने कॉर्निंग साइनस में ए और बी एक जगह पर हैं। तो जब ऐसा होता है तो हम इसको कंसेंट्रिक एक्टिवेशन पैटर्न कहते हैं, कि ये एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं। सो कंसेंट्रिक एक्टिवेशन पैटर्न जहाँ इस तरह का मामला हो वो आमतौर पे क्या हो सकता है? सो आमतौर पे वो ए वी एन आर टी हो सकता है और बी ए सिग्नल्स यहाँ फ्यूज हुए हुए हैं, ठीक है। सो अब अगर हम इसको देखें ए बी एन आर टी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये ए है
और ये H है और V है. क्यों है ये AH लंबा क्यों हो गया? क्योंकि हम लोग स्लो पाथवे से कंडक्ट कर रहे हैं करंट, और फिर उसके बाद एच वी, और फिर आगे ये पाथवे जो है ये कंटिन्यू कर रहा है. ठीक है. सो अगर हम इसको ये बड़ा फेमिलियर सा कॉमन सा डायग्राम है जो आप लोगों ने बहुत कॉमनली देखा होगा, कि नॉर्मली जो हमारे पास जिनमें स्लो पाथवे की मौजूदगी होती है, उसमें जब करंट एट्रिया से वेंट्रिकल की तरफ ट्रैवल करता है थ्रू ए वी नोड, तो फास्ट पाथवे से ट्रैवल करके नीचे आ जाता है, और स्लो पाथवे से वो स्लो स्लो आके, क्योंकि फास्ट पाथवे से करंट नीचे आ चुका होता है तो वो ब्लॉक हो जाता है. बट इन ए वी एन आर टी फॉर सम रीज़न करंट जो है वो जब आता है फास्ट पाथवे की तरफ तो उसको ब्लॉक मिलता है, वो स्लो पाथवे से स्लो स्लो होके आता है, फिर उसको पाथवे अगेन ओपन मिलता है फास्ट पाथवे, तो इस तरह से एक री एंट्रेंट सर्किट बन जाता है. सो दिस री एंट्री causes current to go to atria and ventricle at the same time. यानी कि करंट एट्रिया की तरफ भी उसी वक्त, बहुत छोटा सा सर्किट है एवी नोड के अंदर जो कि एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान लोकेटेड है, तो एट्रिया की तरफ और वेंट्रिकल की तरफ करंट साइमल्टेनियसली जा रहा है ऑलमोस्ट एट द सेम टाइम. सो एट्रियाज और वेंट्रिकल्स एक ही साथ एक्टिवेट हो रहे हैं. सो अब अगर हम देखें तो यहाँ एट्रिया और वेंट्रिकल्स एक ही साथ एक्टिवेट हो रहे हैं, इसलिए ए और बी जो हैं वो साथ साथ चल रहे हैं और फ्यूज हुए हुए हैं. सो जब भी हमें ऐसी ट्रेसिंग मिलेगी, ये ए बी एन आर टी की ट्रेसिंग है, इट इज वन ऑफ द कॉमनेस्ट ट्रेसिंग दैट वी गेट इन डॉग्स. और इसमें हमने कैसे किस सिस्टमेटिक तरीके से चले थे, हमने सबसे पहले ईसीजी देखी थी, फिर हमने देखे थे कि एज और बीज बराबर हैं, फिर हमने देखा था कि जी कंसेंट्रिक एक्टिवेशन पैटर्न है, कोई इसमें एक्सेंट्रिसिटी नहीं है, तो हमारा मोर लाइकली टू बी ए बी एन आर टी. ठीक है. और अगर हम वैसे देखें तो हमें ए एच वी पैटर्न नजर भी आ रहा है. ठीक है. और यहाँ से फिर ये ए और फिर एच और बी. सर ये काइंडली जो आप अभी तस्करा कर रहे थे ना लॉन्ग ए एच इंटरवल का, इसके अंदर बिल्कुल सर वो काइंडली दोबारा बताइएगा, वो रिक्वेस्ट आई है कि ईपी ट्रेसिंग के ऊपर समझा दें लॉन्ग एच. देखें तो जी ये हमारा ए है. ठीक है. सो अगर हम देखें तो ये हमारा ए और ये हमारा एच है. सो ए एच इंटरवल हमारा यहाँ लॉन्ग है और एच वी इंटरवल फिर शॉर्ट है, और फिर ये दोबारा ए की तरफ जाता है और फिर ए और फिर एच और बी. ठीक है. सो अगर हम इधर से देखें, थोड़ा मेरा माउस तंग कर रहा है, सॉरी. सर आप ऐसा कीजिएगा जो स्टॉप शेयर स्टॉप एच और बी, और इसके बाद आगे आ भी रहा है, स्टॉप शेयर करके सर दोबारा शेयर स्क्रीन कीजिएगा. आगे दोबारा आ रहा है, इस पे एक आगे दोबारा स्लाइड है, वो और क्लियर कर देगी जो के हमें और इसमें क्लैरिटी आ जाएगी. मैं अभी आपको दिखा देता हूँ. सो बेसिकली ये तीन चार डिस्टिंग्विशिंग फैक्ट्स हैं, इसके पॉइंट्स हैं जो हमें फ्रॉम ए वी आर टी डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प करेंगे, और ये इसका लॉजिक है जिस वजह से हमारे ए और बी फ्यूज हैं कि ऑलमोस्ट नियर साइमल्टेनियस एक्टिवेशन हो रही है एट्रियस की और वेंट्रिकल्स की, इसलिए ए और बी फ्यूज हैं. सो अगर हम पाथवे को देख, इसको ए बी नोड को देखें, तो इसमें स्लो पाथवे, फास्ट पाथवे, और जब री एंट्री हो रही है तो ये शॉर्ट सर्किट है और ये स्लो पाथवे से होके और फास्ट पाथवे के दरमियान ये कर रहा है. ये उसी की रिप्रेजेंटेशन है जो पीछे. अब जैसे सीप साहब तस्कर कर रहे थे, ये एक स्लाइड है और ये एग्जाम में भी आई है एक आधी दफा, कि इसमें एक तो सबसे पहले अगर हम देखें, इसको कोई डिस्क्राइब करना चाहेंगे? जी सर बिल्कुल, रिस्पांस लेते हैं, बिल्कुल रिस्पांस लेते हैं. क्वेश्चन आपने लिखे हुए हैं नीचे, वो आई होप एवरीवन विल रीड द क्वेश्चंस और उसके मुताबिक जो है वो हमें जवाब दे सकते हैं. एंड आई विल, अगर कोई वॉलंटियर करना चाहे और ऑनलाइन आना चाहे तो ही इज और शी इज more than welcome. Otherwise, you can send your answers in the chat box और वो अभी हम सर के साथ share कर लेंगे. Okay जी, so anyone who wants to respond, अच्छा
The response is that it is showing jump phenomena. Okay, jump phenomena की वो बात कर रहे हैं, ठीक है. इसके अलावा कोई अगर रिस्पॉन्स देना चाहे, ए पेस बी पेस शो हो रहा है, ओके ठीक. एनी एनी एल्स, फेलियर टू कैप्चर, ओके ओके फाइन ठीक है. वो कह रहे हैं जी एट्रियल पेसिंग शो हो रही है एक्चुअली इसके अंदर. ओके सो आई थिंक सर आप प्लीज आप इसको डिस्क्राइब करते हैं तो बेहतर है. जी बिल्कुल. सो अगेन ट्रेसिंग पर हमारे ट्रेसिंग पे लेफ्ट पे मौजूद है कि इधर क्या क्या चैनल्स हैं, कौन कौन से चैनल्स हम देख रहे हैं. सो लीड वन है, लीड टू है, लीड बी वन है. अब हम देख रहे हैं कि जो एच आर ए है इसमें कोई स्क्वेरिश से डिफ्लेक्शन हमें नज़र आ रही है, और अगर हम उसको देखें तो उसका इंटरवल भी शॉर्ट होता जा रहा है, ठीक है. और बाद में ये फिर नॉर्मल लुकिंग डिफ्लेक्शन हैं. तो व्हेनेवर दिस सच स्क्वेरिश डिफ्लेक्शन, तो ये पेसिंग हो रही होती है उस चैम्बर से, क्योंकि वो उसकी वोल्टेज ज़्यादा होती है तो ये उसको फिल्टर्स उसको कट ऑफ कर देते हैं वहाँ से, इसलिए ये स्क्वेरिश से नज़र आते हैं. सो एट्रिया इज बीइंग पेस्ड और उसके बाद एक टैकीकार्डिया इनिशिएट हो रहा है. सो आफ्टर पेसिंग फ्रॉम द एट्रिया देयर इज अ टैकीकार्डिया बीइंग इनिशिएटेड. तो अब अगर हम नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट हमारा जो है हिस्को अगर हम गौर से देखें तो इसमें अगर हम देखें तो हमें नज़र आएगा कि पेसिंग स्पाइक है, फिर एच पी है, और फिर ए एच पे जंप हो रही है और ए वी एन आर टी स्टार्ट हो रहा है. अभी नज़र कहाँ आ रही है ये हम देखना शुरू कर देते हैं. सो अगर हम यहाँ देखें कि ये ए एच इंटरवल जो है ये 167 मिली सेकेंड का था, और नेक्स्ट में जो हमारा नेक्स्ट यहाँ से हमने पेस किया और ये हमारा एच है, ये 167 मिली उसका है, और नेक्स्ट जो पेस्ट है ये एकदम से 100 मिली सेकेंड से ज़्यादा जंप हुआ, और ये ए एच इंटरवल 213 फ्रॉम 167 मिली सेकेंड से ही 281 मिली सेकेंड पे आ गया. सो एकदम 100 मिली सेकेंड से ज़्यादा की जंप आई, और उसके बाद फिर ये आप देखेंगे फिर उसके बाद ए एच इंटरवल प्रोलॉन्ग हो गया, रेवियन आर टी इनिशिएट हो गया, जो कि हमें पता लग गया फ्यूजन ऑफ ए बी सी एस में जो ए बी फ्यूज हो गए उसकी वजह से. तो अगेन मैं दोबारा से बताता हूँ कि ए से हमने पेस किया, हमारा ए एच इंटरवल शॉर्ट हो रहा है. अगर हम इधर देखें ये पेसिंग स्पाइक है, ये ए है, थोड़ा सा इसमें डिफरेंस आता है, ये हमारा एच है, ये अगर आपको छोटी सी डिफ्लेक्शन नज़र आए तो ये एच है, और ये वी है. सो ये ए एच वी, ठीक है, ये ए, ये एच और ये वी, ठीक है, ये ए, ये एच और ये वी, ठीक है. अब ये ए, ये बेसिक स्पाइक, ये एच और ये वी. सो यहाँ एक दम से जंप आई है ए एच इंटरवल में. फ्रॉम हेयर अगर हम इसको इससे कंपेयर करें तो एक दम जंप आई है मोर देन 100 मिली सेकेंड. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इसको हमने इतना तेज पेस किया कि इसको फास्ट पाथवे ब्लॉक मिल गया. फास्ट पाथवे की रिफ्रैक्टिव पीरियड शॉर्ट होता है, लॉन्ग होता है, वो एकदम से ब्लॉक हो गया, और इसको स्लो पाथवे ओपन मिला. स्लो पाथवे पे इसने ट्रेवल किया, उसकी निशानी क्या है कि ए एच इंटरवल प्रोलॉन्ग हुआ और साथ ही ए बी एन आर टी इनिशिएट हो गया. सो दिस इज ई पी ट्रेसिंग शोइंग जंप फेनोमेना एंड इनिशिएशन ऑफ ए बी एन आर टी, ठीक है. थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, दोबारा से मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ. सो ऊपर हमारे ई सी जी ट्रेसिंग्स हैं, उसके बाद एट्रियल चैम्बर है जिसको पेस किया जा रहा है, और पेसिंग की स्पीड हम बढ़ा रहे हैं, ठीक है. सो उसी तरह से एज जो है वो पेस हो रहे हैं, ये पेस हुआ, पहले ये पेसिंग स्पाइक आई, फिर ये ए का क्यू आर एस आया, यानी कि ए की रिफ्लेक्शन. सो ये अगर हम देखें ये ए एच इंटरवल है, ए ये एच की स्पाइक है और ये वी है, फिर ये पेस स्पाइक, ए की स्पाइक, एच वी. सो एच वी आर ए एच इतना लॉन्ग नहीं हुआ. अब फिर ये पेसिंग स्पाइक है और ये देखें ए एच थोड़ा सा प्रोलॉन्ग हो गया, और फिर इसके बाद ये पेसिंग स्पाइक है, ये एच वी, ये एच आ गया और ये वी.
So ye kafi prolong ho gaya, 100 milliseconds se bhi zyada. So there is a jump. This jump phenomena tells us ke pathway shift hua hai from fast pathway to slow pathway, aur saath hi AVNRT initiate ho gaya, jiska hume pata laga fusion of AV in TS910 aur typical jo A AHV prolonged AH ke saath jo tachycardia usse. कुछ क्लैरिटी है इसमें या इसको थोड़ा सा और डिस्कस करें? जी सर, कुछ क्वेश्चन है सर, मैं आपसे पूछ लेता हूँ अभी. एक तो वो पूछे जा रहे हैं सर, एको बीट किसे कहते हैं? जब भी ये हम करते हैं तो एब्लेशन, उस वक्त एको बीट्स आती हैं. सो अभी अभी हम सिंपल रखें चीजें तो बेहतर. ठीक है, बिल्कुल ठीक है. मैं मेरा भी ये ख्याल है सिंपल रखें. देर आर बहुत सारे लोग हैं जो मुख्तलिफ स्पेक्ट्रम को वो करते हैं डिफरेंट साइड पे, लेकिन अभी हमने इतना रखना है कि अभी हमारा एग्जाम रिलेटेड कवर हो जाए. एको बीट्स हमारे एफसीपीएस के एग्जाम में नहीं आएंगी, वो फिर हम बाद में डिस्कस कर सकते हैं. ठीक है सर, बिल्कुल. उसमें जंक्शनल बीट्स तो आ रही हैं और एको बीट्स तो इसमें आ रही हैं, वो क्या है वगैरह वगैरह. ठीक है, ठीक है सर, बिल्कुल. क्वेश्चन है कि सी एस की जो ट्रेसिंग है उसके अंदर जो स्पाइक्स आ रही है छोटी, वो क्या है? व्हाट आर द लिटिल स्पाइक्स इन सी एस? जो पेसिंग स्पाइक्स हैं वो तो हर जगह आपको मिलेंगी. जब आप पेस कर रहे हैं तो उसकी स्पाइक्स आपको डेफिनेट मिलेंगी. सो वो इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे लिए. हमने जो अभी सिर्फ यहाँ फॉलो करना है कि चैम्बर ए पेस हो रहा है और उसके साथ हमारा एचवी प्रोलॉन्ग हो, एएच प्रोलॉन्ग हो रहा है और साथ टैकीकार्डिया इनिशिएट हो रहा है. बाकी जो स्पाइक्स हैं वो पेसिंग के साथ कॉरेस्पॉन्ड करती हुई हमें आ रही हैं. जैसे ये स्पाइक है, ये कॉरेस्पॉन्ड कर रही है एट्रियल पेसिंग के साथ डिफ्लेक्शन के तौर पे. ठीक है, जब आप पेन पेस करते हैं तो हर चैम्बर में जो कैथेटर्स रखे हुए हैं वो थोड़ा बहुत उधर से उसकी डिफ्लेक्शन पिक करते हैं, उसकी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है. इस वक्त हमने यही देखना है कि यहाँ हमारा ए एच इंटरवल प्रोलॉन्ग हो रहा है. ठीक है, सो अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं. जी सर, प्लीज. नेक्स्ट लाइन. तो अब हम AVNRT हमने काफ़ी हद तक कवर कर लिया और उसकी थोड़ी सी डिटेल्स भी हमने डिस्कस कर ली. सो नाउ वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ टैकीकार्डिया. सो ये आप देखिए और इसमें कोई करना चाहेगा इसको एक्सप्लेन. सो क्वेश्चन इज, व्हाट इज द टाइप ऑफ टैकीकार्डिया एंड व्हाट इज द क्लू इन द ट्रेसिंग लीडिंग टू डायग्नोसिस? बिल्कुल ठीक है सर, वेरी इंटरेस्टिंग ईवी ट्रेसिंग. और बिल्कुल जैसे सर बता रहे हैं कि बड़ा हाई यील्ड है ये और आज आ भी चुका है एग्जाम के अंदर, आ भी चुका है सर. जंप फिनोमेना वैसे एग्जाम में आ चुका है पहले? मेरा ख्याल है आ चुका है, यस आई बिलीव सर. ओके ओके, ठीक है, बिल्कुल सही. एनी वॉलंटियर जो कि ऑनलाइन आना चाहते हैं तो यू कैन रेज योर हैंड और अदरवाइज यू कैन सेंड योर findings in the chat section. Looks like accessory pathway AVRT. AVRT. Okay. और क्लू क्या है ये भी बताएं साथ, क्या आपको कैसे पता चला है कि ये AVRT है? राइट साइड पाथवे, एक और ने कहा है जी लेफ्ट साइड पाथवे, एक ने कहा जी एक्सेंट्रिक एक्टिवेशन है. देर इज वेंट्रिकुलर एक्टिविटी बिफोर एट्रियल एक्टिविटी. अच्छा जी, और क्योंकि एज वेंट्रिकल इज डीप प्लूराइजिंग फर्स्ट, लॉन्ग आर पी टेकीकार्डिया, इट इज अ राइट साइडेड पाथवे. सर प्लीज. ओके, वेरी गुड, आप लोगों का रिस्पॉन्स पूरा अच्छा है. सो इसको अब हम डिस्कस करते हैं उसी तरह से, उसी तरीके से जो हम अभी तक फॉलो कर रहे हैं. सो अगर हम इसको देखें, जी सो ऊपर अगेन वही लीड वन लीड टू एंड वी वन. ठीक है, उसके बाद एच आर ए, ये राइट एट्रियम की ट्रेसिंग है. फिर ये हिस की ट्रेसिंग है, ये हिस कैथेटर की, और इसमें हमें ये एच और ये वी नज़र आ रहा है. और फिर हमें नीचे कॉर्नी साइनस के ट्रेसिंग्स नज़र आ रही हैं, और फिर ये वी है और फिर ये एब्लेशन. सो इसमें अगर हम देखें तो अगेन सबसे पहले वही देखते हैं कि जितने ऑलमोस्ट एज हैं उतने ही बीज हैं. ठीक है, कोई फर्क नहीं है, एज और बीज आर इक्वल नंबर वन. उससे पहले हम देख चुके हैं कि हमारा एक्सिस कैसा है, फिर एज और बीज बराबर हैं. अब हम अगर कॉर्नियल साइनस की तरफ अगर आए तो
तो हमें देखें तो कॉर्नियल साइनस में हमें दो रिफ्लेक्शंस नज़र आ रही हैं, ये वी के साथ कॉरेस्पॉन्ड करती है, सो ये वी है, और ये ए के साथ कॉरेस्पॉन्ड करती है। सो अगर हम देखें तो इसमें हमें एक्सेंट्रिक पैटर्न ऑफ एक्टिवेशन नज़र आ रहा है, सो दे आर नॉट इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ईच अदर। सो आपको किन लीड्स में शॉर्ट ए बी इंटरवल नज़र आ रहा है? इसका मतलब ये है कि 1-2 में शॉर्टेस्ट टाइम ले रहा है ये रिफ्लेक्शन फीचर रीच करने में। सो अगर 1-2 में शॉर्टेस्ट वी इंटरवल है तो कौन सा पाथ पे होने का चांस है? तो 1-2 हमारी टिप पर था कैथेटर की, तो 1-2 में अगर शॉर्टेस्ट है तो लाइकली है ये के लेफ्ट साइडेड, किसी ने कहा वेरी राइट। सो ये लेफ्ट साइडेड पाथवे ही है, और अगर शॉर्टेस्ट इसमें वी इंटरवल जो है वो CS1 और 2 में, ठीक है, जो कि यहाँ हमें नजर आ रहा है, ठीक हो गया। सो अगर हम इसको अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पे जाके देखें, सो ये वही साइड है जो मैं पहले आपको डिस्कस की, और इसमें यही बताने का मकसद था कि कॉर्नियल साइनस हमें हेल्प करता है कि लेफ्ट साइडेड पाथवे इसको क्लियर करने में। सो CS1-2 के करीब हमें शॉर्टेस्ट नज़र आया हमारा वी इंटरवल जो है। सो इसका मतलब ये है कि पाथवे यहाँ कहीं है, और ये हमें ऑलमोस्ट इस हद तक क्लैरिफाई कर देता है कि हम सिर्फ वहाँ जाके अपडेट कर देते हैं। सो अगर हम इस तस्वीर को देखें तो ये थोड़ा सा इसको आसान बना देती है समझना। तो रफली एक्सेसरी पाथ पे रफली कोई इस जगह पर है, और हमने करना ये है कि हमने इसके पास जाके अपडेट कर देना एनालिस्ट पे। जैसे मैंने आपसे कहा था कि पाथ पे एनालिस्ट के अराउंड होते हैं, आई थिंक देर इज सम इंटरनेट इशू डॉक्टर शहजाद की तरफ, सो वी विल वेट, ही विल बी बैक सून। जी सर प्लीज कंटिन्यू कीजिएगा। हाँ जी, तो ओके, सो लेट मी टेक अ लुक मीनवाइल सर अपनी प्रेजेंटेशन शेयर करते हैं, तो क्वेश्चंस आप देख लें। एक क्वेश्चन है कि जी जो अभी हम ईपी ट्रेसिंग डिस्कस कर रहे हैं उसके अंदर जो सरफेस ईसीजी है उसके अंदर लीड V1 जो है वो डाउन है। ओके अच्छा ठीक है, मैं आपका सवाल समझ गया। ऑब्जर्वेशन ठीक है, ये थोड़ा सा हमारे उसमें प्रॉब्लम था ईपी की मशीन में, योर ऑब्जर्वेशन इज ट्रू और यहाँ थोड़ा सा राइट होना चाहिए। जी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, एंड आई थिंक अगर आपने जैसे यहाँ तक पिक कर लिया माशाल्लाह, आई थिंक वेरी गुड एंड वेरी क्विक गेट थिंग्स। ये हमारी मशीन में थोड़ा सा प्रॉब्लम था, ये तो सही है उसमें आपके हिसाब से। सो यहाँ तक हम क्लियर हैं, कोई फर्दर क्लेरिफिकेशन की जरूरत है? एनी क्वेश्चन, इफ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन प्लीज, यू हैव 5 seconds एंड देन वी विल मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट स्लाइड। इफ देयर इज एनी क्वेश्चन, ओके आई थिंक देयर इज नो क्वेश्चन सर प्लीज। ओके सो अब हम नेक्स्ट उस पे चलते हैं। तो अब ये एक और ट्रेसिंग है ईपी की, और इसको देखें 35 ईयर ओल्ड मेल, और ये रिदम हमारा इनिशिएट हुआ विद सिमुलेशन।
प्रोटोकॉल और इसका डायग्नोसिस क्या है और बेसिस पर डायग्नोसिस क्या है. तो अगेन इसको भी उसी तरीके से आप देखिए कि पहले ECG देखें हम, फिर हमने देखा कि एज और बीज बराबर हैं, और फिर हम CS में हम देख रहे हैं कि सेंट्रिक पैटर्न है कि कंसेंट्रिक पैटर्न है. सो एनी वॉलंटियर जो इस पर कमेंट करना चाहिए. If there is any volunteer, please raise your hand, or otherwise, I can see a hand which is raised, Dr. Sanaula. I don't know, it is by mistake or it is by the volunteer. So, agar hum dekhe CS ki taraf. अगर हम देखें तो अगर हम इन पे वॉर करें तो सबसे कम हमें डिस्टेंस जो नजर आ रहा है वो हमें नजर आ रहा है इस 9-10 के अराउंड. ठीक है, ये इंटरवल इक्विडिस्टेंट नहीं है, दिस इज द शॉर्टेस्ट. सो CS 9-10 अगर शॉर्टेस्ट होगा तो कौन सा पाथ पे होगा? So, it is the right-sided pathway, ठीक है? और अपनी आसानी के लिए हमने, क्योंकि कई दफा अबेयर आई सी आपको डिफिकल्टी होता है, हमने एक छोटी सी रूलर रख के एक लाइन लगा दी और हमें इसमें क्लियर हो गया लाइन लगाते ही कि डिस्टेंस हमारा डिफरेंट है. सो CS 9-10 शॉर्टेस्ट है, इसका मतलब है कि पाथवे राइट साइड पर है, ठीक है? लेकिन अगर हम इस तस्वीर पे गौर करें तो CS 9-10 का मतलब है कि पाथवे इधर से कहीं पीछे है. सो वो कहीं भी हो सकता है राइट साइड के उस पर. उसको फिर हमें एब्लेशन कैथेटर को क्लॉक की तरह घुमा के बारी बारी मुख्तलिफ जगहों पे रख के देखना पड़ेगा कि वो किस जगह पर है. लेकिन एटलीस्ट हमें ये पता लग जाएगा कि जी लेफ्ट साइड पर नहीं है. सो इट विल एटलीस्ट गिव अस इंडिकेशन कि ये राइट साइड पर है. और कॉर्नियल साइनस की इम्पोर्टेंस इस हद तक ज़्यादा है इस ईपी में कि इससे हमें काफ़ी हद तक पता लग जाता है कि किस तरफ जाना है. सो दिस इज़ अ राइट साइड पाथवे और इसमें शॉर्टेस्ट जो भी है वो 9-10 में था. सो अनदर ट्रेसिंग, इसमें एक पेशेंट आया, इसको हमने पेस करने की कोशिश की, पेसिंग सिमुलेशन दी हमने, और उसके बाद कुछ इस किस्म की ट्रेसिंग आ गई. तो ये क्या हो सकता है जी? व्हाट डज द एपी ट्रेसिंग शो एंड व्हाट आर द ट्रीटमेंट ऑप्शंस? ओके सर, एक ही नाम आ रहा है, एफएब. वेरी गुड. सो एफ क्यों आ रहा है हमारे जहन में? इसलिए आ रहा है कि अगर हम अगेन उसी ट्रेसिंग को देखें तो ये हमारी ECG है. उसके बाद अगर हम देखें तो हमें बहुत सारे एज नज़र आ रहे हैं, और अगर हम उसी के साथ कॉरेस्पॉन्ड करके देखें तो बीज हमें नहीं नज़र आ रहे हैं. हम बीज इधर से भी देख सकते हैं. सो वी हैव जस्ट टू बीज हेयर एंड वी हैव अ लॉट ऑफ एज हेयर. सो मोर एज, अ लॉट ऑफ मोर एज देन बीज, अ पॉसिबिलिटी ऑफ एफ. दूसरी, इसमें इररेगुलर अगर है तो चांसेस हैं कि एफ हो. अगर इसमें कोई पैटर्न रेगुलरिटी का है तो ये फ्लटर भी हो सकता है और उस तरह से हमें वो है. लेकिन ये तो बिल्कुल इरेगुलर पैटर्न है. और इसी तरह से अगर हम CS वगैरह में देखें तो हर जगह हमें बिजार एक्टिविटी मिल रही है इरेगुलर. सो दिस इज एट्रियल फिब्रिलेशन. ठीक है, सो कई दफ़ा आप पेशेंट्स को पेस करते हैं फॉर इनिशिएशन ऑफ टैकीकार्डिया तो AF भी इनिशिएट हो जाती है. सो दिस वाज वन ऑफ द पेशेंट्स. सो कमिंग अब हमारा ईपी से रिलेटेड ट्रेसिंग्स जो हैं टैकीकार्डिया वाली वो मोर और लेस कंप्लीट हो गई हैं. जो एग्जाम में आमतौर पे आती हैं वो मोस्टली यही वाली होती हैं. इसमें AVNRT है, लेफ्ट साइडेड पाथवे, राइट साइडेड पाथवे और जहाँ और AF और एक और है वो भी आगे आ जाएगी. सो ये चार पांच ही हैं जो आमतौर पे हमें इसमें की जाते हैं. सो अब हम थोड़ा सा और एक और टाइप की ट्रेसिंग पे आ जाते हैं. सर क्वेश्चन है, एक उस ट्रेसिंग जो भी हमने की AFF की, कि उसमें फाइंडिंग कैसे लिखनी है सर एग्जाम के अंदर, ये सवाल है. अब
बहुत सिंपल चीज लिखें, मोर एज देन वीज, वन इरेगुलर है एज, मोर एज देन वीज ये काफी है इसमें लिखने के लिए, और इरेगुलर है मोर एज एंड देन वीज है, और ए इंटरवल जो है वो इरेगुलर है आपस के अंदर. हां जी, इरेगुलरिटी है मोर एज, सो आई थिंक दीस टू स्टेटमेंट्स आर ठीक है, बिल्कुल सही. सो अब ये एक ईपी ट्रेसिंग है. अब ईपी ट्रेसिंग के बारे में आपको ये बताया कि जब भी आप ईपी ट्रेसिंग देखें तो उसको देख के सबसे पहले आप लेफ्ट पैनल जरूर देखें कि क्या है, क्योंकि मुख्तलिफ सेंटर्स में मुख्तलिफ लीडें लगाने का तरीका मुख्तलिफ होता है. कहीं वी को लोग ऊपर रखते हैं, कहीं वी को नीचे रखते हैं, इसलिए पीपल कैन चेंज अकॉर्डिंग टू देयर प्रेफरेंस और जो चीज़ वो देखना चाह रहे हैं उसके हिसाब से. सो एक और ईपी ट्रेसिंग है जिसमें ये हमारी ECG इधर आ रही है, V1 और V6 इन्होंने ली है, ये इस बंडल है और ये राइट एट्रियम आरबी की ट्रेसिंग है. सो अगर हम इसको देखें तो ये ए, ये एच और बी, ठीक है, फिर ये ए, ये एच और यहाँ कुछ नहीं है, फिर ये ए एच बी, फिर ये ए एच और आगे यहाँ कुछ नहीं है. सो ये क्या डायग्नोसिस हो सकता है? बिल्कुल सर, आई वाज लुकिंग एट द चैट सेक्शन और दे स्टार्टेड फ्रॉम इंफ्राहेजियन ब्लॉक और जी ट्रीटमेंट का जी परमानेंट पेसमेकर रहेंगे. इंफ्राहेजियन मोबिट्स टाइप टू, इंफ्रा नोडल, इंफ्राहेजियन 2x1 AV ब्लॉक, मोबिट्स 2, दीज आर दी सर रिस्पॉन्सेज. सर इसमें ये जरूर बता दीजिएगा कि वहाँ लिखना मोबिट्स टाइप 2 है या इंफ्राहेजियन, क्योंकि हम ईपी की बात कर रहे हैं. आपकी आवाज इंटरप्ट हो गई थी, सॉरी जी. अब आ रही है सर जी? अब आ रही है. हाँ, मैं ये पूछ रहा था कि सर ये भी गाइड कर दीजिएगा कि मोबिट्स टाइप 2 लिखना बेहतर है या इंफ्राहेजियन ब्लॉक लिखना बेहतर है इस स्टेशन के अंदर, ईपी के स्टेशन में. सर मुझे आपकी आवाज थोड़ी सी इंटरप्ट हो रही है बार बार. सो दिस इज 2x1 ब्लॉक है जो ये वाली ट्रेसिंग है. आगे चलते हैं, वैसे की आवाज़ थोड़ी क्लियर होगी तो मैं दोबारा से उसी क्वेश्चन को हम दे देंगे. सो ये एक और ट्रेसिंग है, ये देखिए इसमें अगेन वही, अगर हम फॉर्मूला लगाएं जो ये लेफ्ट पे है, ये हमें बता रहे हैं कि ये कौन सी चैम्बर्स हैं. सो अगर हम इसकी तरफ देखें तो ये ए, एच, बी और ए एच बी, तो ये क्या आपको लग रहा है? ओके सर, सर नाउ यू कैन हियर मी? जी अब मैं आपको सुन रहा हूँ, सॉरी पहले मुझे आवाज आ रही है. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है. ओके जी, तो इसका रिस्पांस ले लेते हैं इस ट्रेसिंग का जो कि अभी हमें सामने नजर आ रही है स्क्रीन के ऊपर. और रिस्पांस ये जी, फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक ए एच इंटरवल इंक्रीज्ड है, सो इट इज फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक. ओके, एज प्रोलॉन्ग, फर्स्ट डिग्री ब्लॉक. सर एवरीवन इज गोइंग विद ए एज इंटरवल इज इंक्रीज्ड एंड और ये लिखा भी हुआ ऊपर, लिखा भी हुआ इसीलिए और ये पैरेंट नजर पे बिल्कुल ठीक है, परफेक्टली फाइन. सो हम आगे चलते हैं, ये फर्स्ट डिग्री था. सो अब ये देखते हैं ये क्या है, ये देखिएगा इस पे जरा बताएं क्या नजर आ जी. स्पॉट डायग्नोसिस जी बताइएगा, अब जो आपको ट्रेसिंग सामने नजर आ रही है स्क्रीन पे, व्हाट डू यू थिंक उसमें फाइंडिंग्स क्या है? सर मैं उस वक्त एक्चुअली रिक्वेस्ट ही कर रहा था कि कुछ मुझे रिस्पांस मिल रहा था कि मोबिट्स टाइप 2 वो जो पीछे वाली ईपी ट्रेसिंग थी, तो मैं बस आपसे पूछना चाह रहा था कि बेहतर जवाब इंफ्राहेजियन ब्लॉक लिखना है या मोबिट्स टाइप 2 लिखें, क्योंकि हम ईपी ट्रेसिंग की बात कर रहे हैं ना सर, ECG की बात नहीं कर रहे. की में क्या होता है, की के अंदर आमतौर पे डिफरेंटली आता है, 2x1 भी लिख सकते हैं, इंफ्राइसियन अगर HP प्रोलॉन्ग है तो आप लिख दें, लेकिन उसमें आप ये ज़रूर लिखें जो मोटी मोटी चीज़ नज़र आ रही है वो ज़रूर क्लियर करके लिख दें. कई दफ़ा जो एग्जामिनर जिन्होंने की बनाई होती है वो कन्फ्यूजन के साथ ही बनाई होती है, तो अगर आप दोनों भी लिख दें तो कोई हर्ज नहीं है.
बिल्कुल ठीक है, टू बी ऑन द सेफ साइड दोनों लिख। हाँ कोई इतना टाइम होता है दैट वी कैन राइट, बिकॉज़ एट टाइम्स की में कुछ और लिखा होता है, थोड़ा सा और वर्डिंग लिखी होती है। ठीक सर, तो कमेंट्स हैं सर, एचवी प्रोलॉन्ग है, इंक्रीज्ड एचवी इंटरवल, इंफ्राहेसियन ब्लॉक और इंफ्राहेसियन ब्लॉक, इंक्रीज्ड एचवी इंटरवल, सर ये रिस्पॉन्स है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सर। सर अब इस पे हम आ जाते हैं। ओके जी, नेक्स्ट टेस्टिंग पे आपके सामने है, प्लीज बताइएगा क्या इसमें शो हो रहा है, फाइंडिंग्स बताइएगा और साथ आप ये भी बता दें कि डायग्नोसिस क्या क्या लेबल करेंगे इसको। नीट एंड क्लीन ईवी टेस्टिंग है, लेबल भी हुई है। ओके जी, वो कह रहे हैं जी सर मोबिट्स मोबिट्स टू है ये, इंफ्राहेसियन ब्लॉक, कंप्लीट हार्ट ब्लॉक। ओके ठीक है, कंप्लीट हार्ट ब्लॉक, इंफ्राहेसियन, मोबिट्स टाइप टू, मोबिट्स वन, मोबिट्स टू, वेंकी वैग, इंफ्रा नोडल। ओके सर, ये अब आपको क्लियर करना पड़ेगा, ये कंफ्यूज हो रहे हैं मोबिट्स वन में और मोबिट्स टू के अंदर। सर कैन यू लिसन, आपको आवाज आ रही है मेरी? हाँ जी बिल्कुल, मुझे बात है बिल्कुल। सो इसमें इस वाली ट्रेसिंग में अगर हम देखें तो हमारा पीआर इंटरवल प्रोलॉन्ग हो रहा है और फिर एक मिस हो रहा है जाके, ठीक है। तो ये ग्रेजुअल प्रोलॉन्गेशन ऑफ एच इंटरवल है और फिर एंड में मिस हो जाता है, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट इस पर आ जाते हैं। सो ये क्लियर हो गया ना कि इसमें हमारा एच इंटरवल जो है वो बढ़ा है और फिर अल्टीमेटली प्रॉन्क हो गया, तो ये वेंकी बैक है। और अब हम इसकी तरफ अगर आ जाएं तो जी इस ट्रेसिंग के बारे में क्या आपका ख्याल है इस वक्त जो आपकी स्क्रीन के ऊपर? ओके सो जो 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 जनरल रूल है वो जनरल रूल ये है कि अगर आपका एच इंटरवल हायर कार्डिक साइकिल के मुताबिक इंक्रीज हो रहा है और फिर ड्रॉप बीट मिल रही है तो आपने उसको वेंकी बैक लेबल करना है, अदरवाइज वो मोबिट्स टू में फॉल करेगा। अच्छा जी, इस ट्रेसिंग के बारे में लिखा जी सर ये कम्प्लीट हार्ट ब्लॉक है, थर्ड डिग्री ब्लॉक, कम्प्लीट हार्ट ब्लॉक, टू इंटू वन ब्लॉक। ओके नाउ वी नीड टू क्लियर इट कि अगर टू इंटू वन ब्लॉक है तो ये किस तरह टू इंटू वन ब्लॉक है। थर्ड डिग्री ब्लॉक मेजॉरिटी जो है ना सर वो कह रही है कि दिस इज कम्प्लीट हार्ट ब्लॉक। बिल्कुल सही है, कंप्लीट हार्ट ब्लॉक है, ए जो है वो अपनी साइकिल के हिसाब से अपने टाइमिंग पर आ रहा है और कोई रिलेशनशिप नहीं है एज के साथ एक दूसरे के साथ, इट्स जस्ट कमिंग ऑन इट्स ओन। सो ए अपने टाइमिंग के हिसाब से आ रही हैं और फिक्स हैं और बाकी जो एच और बी है वो अलग से आ रहा है, सो इट्स जेंटल स्केप के साथ ही वो आ रहा है। तो अब ये एक नेक्स्ट हमारा एक और ईपी ट्रेसिंग है, अगर हम इसकी तरफ आए ये वन ऑफ द लास्ट टाइप ऑफ ईपी ट्रेसिंग जो नॉर्मली आती है, इसको अगर हम देखें तो इसके बारे में आप क्या राय? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है जी, इसका ले लेते हैं। हाउ टू नरेट, अच्छा लास्ट कंप्लीट हार्ट ब्लॉक के बारे में सर पूछ रहे थे कि जी हाउ टू नरेट फाइंडिंग ऑफ कंप्लीट हार्ट ब्लॉक, और कंप्लीट हार्ट ब्लॉक में तो ये है ना कि कोई रिलेशनशिप नहीं है, ए सेपरेट आ रहे हैं और बी सेपरेट आ रहे हैं, तो वो उससे क्लियरली डिफरेंशिएट हो जाएगा कि वो एज अलग है, बीज अलग है और ब्रेडिकार्डिया है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक होगा। इसके लिए तो सबका लास्ट ट्रेसिंग को दोबारा देखना चाह रहे हैं? नहीं नहीं सर, मैं वो देखना नहीं चाह रहा, एक क्वेश्चन था वो मैंने आपसे पूछ लिया फाइंडिंग्स के रिलेटेड। इस ट्रेसिंग के बारे में सबका यूनानिमस है कि जी ये वीटी है। ओके वेरी वेरी गुड, वी अगेन वही रूल के मोर बीस देन एज, ए थोड़े हैं और बीस ज्यादा है तो ये वीटी ही है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही है। सो इस ट्रेसिंग में कोई थोड़ी सी कंफ्यूजन थी?
इसमें यही है कि ए और बी का कोई रिलेशनशिप एक दूसरे के साथ एस्टेब्लिश नहीं है. ए अपने टाइम्स पे आ रहे हैं और बी अपने टाइम पर आ रहे हैं. तो बिल्कुल ठीक हो गया सर. इसलिए इसमें सर फाइंडिंग्स में वो एक्चुअली पूछना ही चाह रहे थे कि हम वहाँ पे लिख कर क्या है, तो उसमें थोड़ा सा मैं भी इनपुट दे देता हूँ कि आप इसके अंदर तीन चार पॉइंट्स बना सकते हैं. पहला पॉइंट तो वीटी का और कंप्लीट हार्ट ब्लॉक का कॉमन है, क्या है वो एवी डिसोसिएशन है, ये आपने जरूर लिख कर आना है. अच्छा दूसरी बात, अब कंप्लीट हार्ट ब्लॉक के अंदर जो आपका वी वी इंटरवल होता है, एक तो वो रेगुलर होता है, ए ए इंटरवल वो भी रेगुलर होता है, लेकिन दोनों इसमें फर्क क्या है. कंप्लीट हार्ट ब्लॉक के अंदर आपका वी वी इंटरवल कम होता है एज कम्पेयर टू ए ए इंटरवल. अगर आप चले जाएं वी टी वाली साइड पे, तो वहाँ पे क्योंकि वो टिकी कार्डिया है इसलिए वहाँ पे वी वी इंटरवल जो होता है आपका टिकी कार्डिया की रेंज में होता है, यानी कि ये एक दूसरे के उलट हो जाती हैं. कॉमन चीज़ कंप्लीट हार्ट ब्लॉक और वी टी की फाइंडिंग में ए वी डिसोसिएशन है, बाकी ए इंटरवल कितना है, वी वी इंटरवल कितना है, और ए इंटरवल का वी वी इंटरवल ज़्यादा है या कम है, ये बातें आप लिखेंगे ना तो तीन चार फाइंडिंग्स आपकी पूरी हो जाती हैं, वो आपको कंपनसेट कर देगा. राइट, बहुत शुक्रिया डॉक्टर सिंह, बिल्कुल काफ़ी क्लियर हो गई इससे चीज़ें. सो हियर वी एंड ये क्लास की ट्रेसिंग है, इसको देख लेते हैं. ये मैं खुद ही एक्सप्लेन कर देता हूँ. जी जी सर प्लीज, मैं रिस्पांस ले लेता हूँ. बड़ी इसमें बड़ी इंफॉर्मेटिव है ये. जी इसमें अगेन वही के लेफ्ट साइड पे आपका मौजूद है कि क्या चीज़ हम देख रहे हैं, कौन सा हम चैनल देख रहे हैं. सो ये ऑस्टियम है, दिस इज CS910 एंड दिस इज CS12. सो अगर हम देखें तो दिस इज आर ब्रॉड कॉम्प्लेक्स है और आरआर इंटरवल भी यहाँ रेगुलर है, और अगर हम नीचे देखें तो उसी तरह की क्योटिक एक्टिविटी है जैसे हमें पास्ट में पीछे हमने एक और प्रेसिंग में देखी जो कि AF की थी. सो यहाँ AF है लेकिन ये प्री एक्साइटेड AF है, ये WPW के साथ जो AF होती है वो है, और इसमें आरआर इररेगुलर है और ब्रॉड कॉम्प्लेक्स है, एंड देन इट गेट्स ऑर्गनाइज और फिर ये एक टैकीकार्डिया में कन्वर्ट हो जाती है. और अगर हम इधर इस पे वॉट से देखें तो यहाँ आके हमारा, अगर हम CS में देखें तो हमारा CS डिस्टल जो कि CS12 है ये शॉर्टेस्ट है. सो ये लेफ्ट साइडेड पाथवे की एक ट्रेसिंग है जो कि AF से ऑर्गेनाइज होके फिर टैकीकार्डिया वाली ECG में कन्वर्ट हो. ठीक है, सो अगेन वही क्लू है कि इधर बिजार एक्टिविटी है और यहाँ जब ये ऑर्गेनाइज हुई तो ये लेफ्ट साइड पाथ वे मैनिफेस्ट हुआ. बिल्कुल ठीक है, इंफॉर्मेटिव प्रेसिंग. सो नाउ कमिंग टू इस पेसमेकर ट्रेसिंग्स, इस पे हम आ जाते हैं. अब ये 80 ईयर ओल्ड मैन है विद हिस्ट्री ऑफ डिवाइस इम्प्लांटेशन, तो व्हाट इज द राइट स्टेप इन मैनेजमेंट. ओके जी बिल्कुल ठीक. तो क्वेश्चन इज व्हाट इज द राइट स्टेप इन मैनेजमेंट राइट नाउ. सो लेट मी टेक रिस्पांस. इफ एनीवन हु वांट्स टू कम ऑन लाइव, आई एम लुकिंग एट टू थ्री हैंड्स. आई डोंट नो कि लेट मी टेक okay, so Dr. Avais, are you there? Can you unmute yourself? Yes, sir. Ji, batayega. Sir, so this is a patient who had a device in past, and most likely this patient is now having an atrial flutter, and this is a typical counterclockwise atrial flutter, and his rate is so he's pacing well, so the ventricular pacing is normal. So currently the best step would be if the patient is stable, so just monitor this patient and anticoagulate. Okay, thank you Avais. Very good, bahut acha response tha. So basically isko dikhane ka maqsad ye tha ki sort of like usko dekh ke tracings ko at times they think that this may be something
बिजार और इसको भी और तरीके से ट्रीट करना शुरू करें. ये बिल्कुल ऐसा ही है कि पेस्ट रिदम है और बैक में एट्रियल फ्लटर है. सो एक तो वीवीआई पेसिंग मोड में कर सकते हैं या डीडीआई पेसिंग मोड में हम इसको रख सकते हैं. सो वीवीआई इज एन एक्सेप्टेबल. सो दिस इज अनदर ईसीजी विद पेसमेकर इम्प्लांटेशन एंड देयर इज सम एबनॉर्मलिटी इन दिस ईसीजी. कैन एनीवन ट्राई टू पिक दैट अप? ओके, let me take response. 55-year-old female hai, history of pacemaker hai, palpitations hai. What are the findings in the ECG? So anyone volunteer? Inappropriate sensing, failure to sense. Another comment is there is ventricular under sensing in the CCG. Loss of sense. Okay, so they are saying under sensing, fusion beat, failure to capture. जो common comment है वो है ventricular under sensing का. तो सबसे पहले कोई भी ट्रेसिंग ऐसी आएगी तो आपने उसमें देखना है कि वो सिंगल चैम्बर है कि डुअल चैम्बर. सो हमें कैसे पता लगेगा कि सिंगल चैम्बर है कि डुअल चैम्बर है? वो इस तरह से कि अगर पी के साथ कोई रिलेशनशिप है पेस ट्वीट्स की या क्यूआरएस की तो इसका मतलब है कि डुअल चैम्बर, और अगर पी के साथ कोई रिलेशनशिप नहीं है तो इसका मतलब है कि सिंगल चैम्बर. तो पी वेव्स आ रही हैं एंड द क्यूआरएस आर नॉट रिलेटेड. Pace tweets and they're not related to the P waves, so it's a single chamber pacemaker. So she's a lady with a single chamber pacemaker. So ab agar hum yahan se rhythm ko dekhna shuru kare lead two ko, so ye pace tweets aayi do, ye patient ki apni sense tweet aayi, fir interval ke baad pace tweet aayi, fir patient ki sense tweet aayi, fir pace tweet hai, fir ye pace tweet hai. यहाँ एक इंट्रेंसिक बीट आई है लेकिन यहाँ पेस हो गया थिंग. सो इट शुड नॉट हैव पेस्ड हेयर इफ द सेंसिंग वाज नॉर्मल. सो प्रोबेबली द पेशेंट हैज अ प्रॉब्लम कि यहाँ अंडर सेंसिंग है. दिस क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स वाज नॉट सेंस्ड बाय द पेसमेकर एंड इट पेस्ड अकॉर्डिंग टू द प्रीवियस पेसिंग साइकिल. उसके हिसाब से ये पेस कर दिया और ये क्यू आर एस जो है सेंस नहीं हुआ. सो इट्स अ पेसमेकर दैट इज अंडर सेंसिंग. ओके सर, कैन यू टेक अ लुक एट लीड टू एंड लीड थ्री? वहां पर जो स्पाइक्स अगर अप्रिशिएट हो रही हैं वो क्या है लीड टू एंड लीड थ्री के अंदर लिम लीड्स में? इनकी बात कर जी. एक्चुअली वो कमेंट्स में कंफ्यूज हो रहे हैं कि उन्होंने लीड टू और थ्री को देखा, उन्हें लगता है कि ये डुअल चैम्बर पेसमेकर. तो मैं जैसा आपसे ओपिनियन लेना चाहता हूँ. इट्स अ सिंगल चैम्बर पेसमेकर. क्यूआरएस उससे रिलेटेड नहीं है. इट्स क्लियरली अ सिंगल चैम्बर पेसमेकर. दे आर अनरिलेटेड. ये जैसे पी वेव है और ये नेक्स्ट पेस्ट कॉम्प्लेक्स है तो ये डुअल चैम्बर तो डेफिनेटली नहीं है. ठीक है सर. और ये मैं आपको सिर्फ लीड टू इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये हमारी सॉर्ट ऑफ रिदम लीड है जो है, और ये ऊपर वाली उसके साथ भी कॉरेस्पॉन्ड कर रही है. तो अगर हम सिर्फ इस पे कंसंट्रेट यहाँ करें तो पहले तो कोई ऐसा इशू नहीं आ रहा था. ये जब जब इंट्रेंसिक इवेंट आ रहा था तो ये सेंस कर रहा था, लेकिन दिस इंट्रेंसिक इवेंट वॉज नॉट सेंस्ड. और उसके बाद पेस भी अर्ली आ गई अपनी पिछली पेसिंग साइकिल के हिसाब से. So this particular event was not sensed. So this is the case of ventricular undersensing. और ये actually patient था जिसमें हमें undersensing को देखना पड़ा. So ventricular undersensing क्या है? इस patient में जब हमने बाद में जब देखा तो इसकी जो अपनी intrinsic R wave थी वो तकरीबन 3 के करीब ही थी, 2.5 to 3. इसका मतलब है कि आर वेव
ड्रॉप हो गई थी एंड जो हम रखते हैं आरवेव एट द टाइम ऑफ इम्प्लांटेशन वो 5+ होती है 5 वोल्ट. तो जो पेसमेकर की उस वक्त सेटिंग थी वो 3 वोल्ट के हिसाब से थी, तो वो सेंस नहीं कर रहा था. अगर हम इस ट्रेसिंग को देखें तो आमतौर पे जो डिटेक्शन लेवल है हम कोशिश करते हैं कि 5 वोल्ट से ऊपर तक के जो वायरस नजर आए. क्यों नजर आए? ताकि हमें ओवर सेंसिंग ना हो. लेकिन अगर हमारा क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स छोटा है, उसका आरवेव कम है, तो कई दफा वो सेंस नहीं होगी. सो दिस वॉज द केस विद दिस पेशेंट. और अगर हम इसका थ्रेशोल्ड बहुत ज्यादा कम रख देंगे तो इसमें फिर ओवर सेंसिंग होगी, और जब भी ओवर सेंस करेगा तो पेस कम करेगा. तो ओवर सेंसिंग लीड टू अंडर पेसिंग. आप आर्टिफैक्ट्स बहुत सारे पिक करना शुरू कर दीजिए. सो इसमें क्या करना पड़ा हमें, इसमें हमें ये करना पड़ा कि उसको हमें 2.5 मतलब उससे नीचे 2 के ऊपर ले गए जब हम, तो वो फिर उसने नॉर्मल काम करना शुरू कर दिया और ये सारी बीट्स भी सेंस होना शुरू हो. सो दिस इज अ पेशेंट विद अंडर सेंसिंग. ठीक है. सो सिर्फ थोड़ा सा एक मैं आपको ये एक स्लाइड इसलिए दिखाना चाह रहा हूँ कि जब हमारा लॉन्ग केस आता है कई दफ़ा पेसमेकर रिलेटेड, तो ये चीज़ हमेशा पूछी जाती है कि जी डुअल चैम्बर पेसमेकर किस किस तरह से बिहेव कर सकता है. तो वो यह है कि ए सेंस बी सेंस कर सकता है, यानी कि इंटायरली सेंस कर रहा हूँ, ए सेंस बी पेस कर रहा है कि ए को सेंस कर रहा हूँ और बी को पेस कर रहा हूँ, या ए पेस बी पेस कर सकता है या ए पेस बी सेंस कर सकता है. तो जब भी डुअल चैम्बर हो तो इसमें हमें ये 4 मोड्स जो हैं ये इसमें ये प्रेजेंट कर सकता है. ऊपर की अगर हम देखें तो ये ए सेंस बी सेंस है, ये ए पेस बी सेंस है, ये ए पेस बी पेस है और ये ए सेंस बी पेस है. ठीक है. सो अब ये एक ईसीजी है, इस तरह की ईसीजी कभी कभी आ जाती है. 60-year-old man implanted a dual chamber pacemaker. ये हमने आपको यहाँ क्लियर कर दिया 2 years ago. Now presented with the CCG. जी, ताई पे कोई इस पे कमेंट करना है? So what are the findings and how will you manage this case? So any volunteer? If there is any volunteer, I can take him. I can see the hand raised by Dr. Zaryab. So if Dr. Zaryab is interested, I can take him. Dr. Zaryab, if you want to tell me the findings, you can just unmute yourself, or otherwise I will take some other volunteer. Okay, so I'm going to take Dr. Abbas here. Yes, sir. So this is ECG of a patient with a paced rhythm, and most likely this is showing pacemaker mediated tachycardia, or it's a loopy circuit that is formed. So most likely it's a crosstalk and pacemaker mediated tachycardia is shown. Thank you, Avais. Thank you, Dr. Avais. If we look at this ECG, so we can see that there are groups of beats. Certain beats are grouped together. And whenever we have grouping of beats, there is a possibility of Blanqui-Bag. So this is a pacemaker which is Blanqui-Bagging. It's called upper rate behavior. Pacemaker has an upper rate of around 120-130 depending. Agar aap 120-130 ke kareeb pahunchenge, to pehle pacemaker jo hai wo Blanqui-Bagging karna shuru karega. ताकि अगर सपोज किसी का एट्रियल रेट बहुत फास्ट हो गया उसी स्पीड पे वो वेंट्रिकल को पेस करना शुरू कर दे, या किसी को एट्रिया में एफ हो गया उसी पे वो अगर वेंट्रिकल को पेस करना शुरू कर दे तो पेशेंट मे नॉट सर्वाइव. इसलिए पेसमेकर में ये सेफ्टी फीचर होता है कि वो अपर रेट बिहेवियर होता है कि अपर कट ऑफ लिमिट होती है कि इससे ज़्यादा हार्ट बीट को नहीं डिलीवर करेगा वेंट्रिकल में. तो एट्रिया अगर 140 पे चला गया या एट्रिया अगर 150 पे चला गया तो पहले पेसमेकर उसको बैंकी बैक करके वेंट्रिकुलर रेट को लो रखने की कोशिश करेगा, और अगर उसके बावजूद भी एट्रियल रेट हायर है तो फिर वो 2:1 या 3:1 ब्लॉक करना शुरू करना.
तो दिस इज कॉल्ड अपर रेट बिहेवियर, और इसका सोल्यूशन क्या है, एट्रियल रेट को स्लो कर लें या ये एक नॉर्मल पेसमेकर बिहेवियर है, कोई एबनॉर्मल वो नहीं है, सो यू ट्राई टू कंट्रोल द एट्रियल रेट. ठीक है, सो वी मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट ईसीजी. जी, इसके बारे में बताना चाहेंगे. जी, सो व्हाट आर द फाइंडिंग्स and what is the reason for these findings? So any volunteer, if there's any volunteer, I'm going to take him, or otherwise you can just write down your findings in the chat box. Okay. Oversensing, okay. Loss of capture, failure, non-capture, failure to capture, and if there is anyone else, it's okay. Otherwise, we are going. Okay, Dr. Shahzad, please. So again, सबसे पहले हमने ये बताना है कि ये this is a single chamber or dual chamber. Yes. So उसका हमें कैसे पता लगेगा? उसका हमें ऐसे पता लगेगा that we have to look for the face beams. And we have to see okay, whether those face beams are coming after P's or not. So there are P's and then there are QRS complexes. There are P's, there's a QR complex P and QRS complex P, and we don't have a complex, then we have a P, a QRS complex. Okay. So it means that if we look at this, this P and QRS and the upper value P, this is based. So this means that this is a dual chamber pacemaker, that P is a connection with P. Okay. दूसरी चीज ये है कि फिर हमें इधर बीट्स नजर आ रही हैं जो कि पेस्ट बीट्स हैं जो कि पी वेव के बाद आई हुई हैं, लेकिन उसके आगे साथ कोई क्यूआरएस नहीं है. दिस इज अ फेलियर टू कैप्चर कि पी वेव के बाद नॉर्मल इंटरवल के बाद इसने क्यूआरएस की स्पाइक दी है एंड इट हैज नॉट कैप्चर. सो इट्स अ फेलियर टू कैप्चर और उसकी जो रीजन हैं वो उसके साथ ही है. ठीक है, सो दिस ईसीजी शोज फेलियर टू कैप्चर डुअल चैम्बर पेसमेकर. तो कोशिश ये करें कि जब भी आप अपना जवाब दें, जो कि अक्सर सही होता है, उसमें डिटेल जरूर बताएं कि सिंगल चैम्बर है या डुअल चैम्बर है. और आप जो लॉन्ग केसेस में भी बात करते हैं, पेसमेकर के केसेस आ रहे हैं, उसमें भी वो ये क्वेश्चन पूछते हैं कि ये सिंगल चैम्बर है, डुअल अगर है तो क्यों है, क्या उसकी रीजन. ठीक है, सो अनदर पेशेंट, इसमें आपको कोई So what are the findings? ठीक, so let me take a look at the chat box. Okay. हाँ, जो अभी पिछली हमने ECG देखी थी उसके लिए उन्होंने क्वेश्चन किया है, सर नो पी वेव स्पाइक इज सीन, सो हाउ इट इज डुअल चैम्बर पेसमेकर. पी वेव स्पाइक्स नजर आ रही हैं, अगर इफ वी लुक केयरफुली ना, तो ये पी वेव स्पाइक है, ये क्यूआरएस है, ये पी वेव स्पाइक है, ये क्यूआरएस है, ये यहाँ भी पी वेव स्पाइक है, ये क्यूआरएस है. एक चीज मैं आपको थोड़ी सी बाइपोलर पेसमेकर के बारे में बताता हूँ, या इवन यूनी के साथ भी, कि बाइपोलर पेसमेकर में आपको पेसिंग स्पाइक्स अच्छी नजर नहीं आती, इसलिए कि उसके दोनों पोल्स जो हैं साथ साथ ही होते हैं और क्लोज टुगेदर होते हैं, इसलिए इट डज नॉट जनरेट अ वेरी बिग पेसिंग स्पाइक, तो आपको इतनी अच्छी स्पाइक्स नहीं नजर आ रही. सेकेंड बात ये होती है कि कभी पेसिंग स्पाइक्स कुछ एक्सेस में, जैसे ECG के QRS के एक्सेस होते हैं, इसी तरह से पेसिंग स्पाइक की भी कुछ लीड्स में आपको अच्छी नजर आएंगी और कुछ में आपको अच्छी नजर नहीं आएंगी. ठीक है, जस्ट लाइक QRS एक्सेस. तो अगर हम यहाँ देखें तो ये सारी लीड्स एक दूसरे के साथ चल रही, सारी लीड्स एक दूसरे के साथ कॉरेस्पॉन्ड करें. आप देखें ये ऊपर बहुत अच्छी स्पाइक्स नजर आ रही है, यहाँ स्पाइक्स नजर नहीं आ रही, लेकिन ये सारा है वही पेस्ट रिदम ही है. सो ये पी वेव है जो ऊपर से नीचे तक हमें थ्रू आउट नजर आ रही है, और ये QRS उसके बाद उसने स्पाइक डिलीवर की, लेकिन ये कैप्चर नहीं किया. इट इज अ डुअल चैम्बर पेसमेकर, क्योंकि अगर हम इस वाली लीड को देखें तो ये पी के साथ QRS इसने के बाद स्पाइक, सो ये एक सेंस और बी पेस मोड में चल रहा है, और ये डुअल चैम्बर पेसमेकर, यहाँ इसने पेस किया A sense B pace, अगेन A sense B pace, A sense B pace. ठीक है,
यहाँ पे अच्छी नजर नहीं आ रही, हमें इसलिए नजर आ रही है। सो अगर हम गौर करें इससे डुअल चैनल को, ओके। और दूसरी चीज मैं ऐड कर दूंगा, अभी सर ने एक स्लाइड दिखाई थी जिसमें चार मोड्स दिखाए हुए थे डुअल चैम्बर के, तो आप वो भी ध्यान में रखिएगा। जब भी एवी सिंक्रनी आपको मिल रही है ना, तो दो बातें, या तो डुअल चैम्बर पेस मेकर लगा हुआ है या वो AAI लगा हुआ है जिसमें सिंक्रनी मेंटेन हो सकती है। ओके सर, इसका रिस्पांस मैं आपको देता हूं सर, लेट मी टेक अ लुक एट द रिस्पांस। अच्छा जी, वो ये कह रहे हैं डुअल चैम्बर पेसमेकर, ओके, बाय जेमिनी, सिंगल चैम्बर पेसमेकर है, हिस्टेरेसिस शो कर रहा है, सिंगल चैम्बर पेसमेकर विद अंडर सेंसिंग। इट्स अ सिंगल चैम्बर पेसमेकर, बिल्कुल सही, पहली ऑब्जर्वेशन हमारी यही होनी चाहिए कि इट्स अ सिंगल चैम्बर पेसमेकर। सेकंड, इसमें देयर आर अ लॉट ऑफ इंट्रिंसिक इवेंट्स जो कि आ रहे हैं और वो एडिक्वेटली सेंस हो रहे हैं और उससे पेसमेकर इनहिबिट हो रहा है। सो इट्स अ नॉर्मली फंक्शनिंग पेसमेकर विद इंट्रिंसिक क्यूआरएस कॉम्प्लेक्सेस व्हिच आर एप्रोप्रिएटली सेंस्ड। ठीक है, तो ये हमने इसीलिए लगाया था कि हम इस चीज को प्रैक्टिस कर लें कि सिंगल चैम्बर है और इंटरमिटेंट वेंट्रिकुलर कॉम्प्लेक्सेस हैं विद एडिक्वेट सेंस है। ठीक हो गया। सो इसके बारे में क्या, दे आर आस्किंग अबाउट हिस्टेरेसिस, कि हिस्टेरेसिस मेंशन कर सकते हैं इस ड्रेस में? ये हिस्टेरेसिस नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, आजकल बहुत ज्यादा हिस्टेरेसिस का फीचर यूज भी नहीं होता। इट यूज टू बी यूज वेरी ऑफन इन ओल्डर पेसमेकर्स, अब वो बहुत ज्यादा उसको यूज नहीं किया जाता। तो अब ज्यादा हिस्टेरेसिस के चक्कर में ना ही पड़े, यू डोंट फाइंड द ईसीजीज विद हिस्टेरेसिस नॉट वेरी ऑफन। हाँ, क्वेश्चन जरूर आपसे वाइवा में पूछा जाता है व्हाट इज हिस्टेरेसिस, वो आपको आना चाहिए, लेकिन अदरवाइज मोस्टली नजर नहीं आएगा। ओके सर, बिल्कुल ठीक। So we have a new tracing और findings पूछी गई हैं और treatment पूछा गया है। So let me take the response. Meanwhile sir, आप एक question का जवाब भी दे दें कि सर हमें मुख्तलिफ intervals याद करने की जरूरत है, जैसे P warp क्या होता है और T warp क्या होता है, ये जो चीज़ें, it is a question. आपको कुछ intervals याद करने की जरूरत है, P warp आप देख लें कि क्या है, पी वार्प के बारे में पूछ लेते हैं। ब्लैंकिंग पीरियड्स जो हैं वो, उसके बारे में क्वेश्चन आ जाता है कि व्हाट आर द ब्लैंकिंग पीरियड्स, उनका एडवांटेज क्या है। बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की मेरा नहीं ख्याल कि एफसीपीएस कार्डियोलॉजी के लेवल पर जरूरत है। ठीक सर, सो द रिस्पॉन्स इज के जी डुअल चैम्बर पेसमेकर है और पेसमेकर टैकीकार्डिया शोर है, पेसमेकर टैकीकार्डिया है, डुअल चैम्बर पेसमेकर है और ट्रीटमेंट के लिए क्या लिखा हुआ जी, अप्लाई किया मैग्नेट को या प्रोलॉन्ग कर दें पी वैर को। सर जी, वेरी गुड, बिल्कुल सही रिस्पांस है। ये डुअल चैम्बर पेसमेकर है, बिल्कुल ये यहाँ से हमें क्लियर हो रहा है। और फिर एक बीपीसी आई और उसकी वजह से ये पेसमेकर मीडिएटेड टैकीकार्डिया हो गया। सो बीपीसी आने से क्या हुआ, बीपीसी आने से ये हुआ कि बीपीसी जो है वो उसने सर्किट ने, एट्रियल सर्किट ने सेंस की और उसके साथ उसने उसको पेस कर दिया, फिर अगली क्यूआरएस फिर एड ने सेंस की और फिर इस तरह से एक एंडलेस लूप टैकीकार्डिया इनिशिएट हो गया। सो इसका हल क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या है? इसका ट्रीटमेंट ये है कि आप इसको, एक तो ऑप्शन ये है कि इस पर मैग्नेट अप्लाई कर दें, मैग्नेट अप्लाई कर देंगे तो क्या होगा, मैग्नेट अप्लाई करेंगे तो ये DOO मोड में चला जाएगा और टैकीकार्डिया जो है ये डिस्ट्रक्ट हो जाएगा, टूट जाएगा। दूसरा क्या ऑप्शन है कि आप ब्लैंकिंग पीरियड बढ़ा दें और उसकी वजह से भी ये टैकीकार्डिया ब्रेक हो जाए। ये क्वेश्चन अक्सर आ जाता है टॉक्स में क्योंकि ये एकेडेमिक उसमें, लेकिन आजकल मॉडर्न पेसमेकर आमतौर पर PMT में कम ही जाते हैं, पर ये एक कॉमन क्वेश्चन है जो पूछा जाता है। ठीक है, सो मैग्नेट आप इस पे अप्लाई कर सकते हैं और इसका ब्लैंकिंग पीरियड बढ़ा सकते हैं, तो इसके ठीक है। सो ये एक सिंगल चैम्बर पेसमेकर की ईसीजी है और इसमें ये मुख्तलिफ कॉम्प्लेक्सेस की शेप मुख्तलिफ है। सो क्या फाइंडिंग्स? सो क्वेश्चन इज सिंपल के
stressing in there, what are the findings? Fusion beat, sudo fusion beat. Okay, ji. तो आपकी फाइंडिंग्स ठीक हैं, इसमें सारी बीट्स ही हैं, इसमें नेटिव बीट भी है, इसमें बेस बीट भी है, बेस बीट का QRS जो है ब्रॉड है, फिर फ्यूजन बीट है जो कि पार्शली पेस्ट है और पार्शली इंट्रिंसिक है, और सूडो फ्यूजन है जो कि इंट्रिंसिक है और उसके साथ पेसिंग आ गई है लेकिन वो पहले नॉर्मल बीट आ चुकी थी। सो होता ये है कि जब पेसमेकर सिंगल चैम्बर काम कर रहा होता है तो कभी कभी कुछ तो बीट्स पेस्ट होंगी, लेकिन कुछ बीट्स ऐसे टाइमिंग पर आएंगी कि जब पेसमेकर कमिट कर चुका होता है, फायर कर चुका होता है, तो वो पेस्ट फ्यूजन बीट्स के तौर पे सामने आएंगे। सो ये उसका एक डायग्राम है कि जब हम ऊपर से करंट आ रहा है और साइमल्टेनियसली हमने फायर भी कर दिया तो ये एक तरह की फ्यूजन बीट बन गई, और सूडो फ्यूजन में वो ऑलरेडी बीट क्रॉस कर चुकी थी और फिर पेसमेकर ने फायर किया लेकिन स्पाइक उसने डिलीवर की, तो इसलिए कॉम्प्लेक्स फ्रॉड नहीं हुआ लेकिन स्पाइक हमें नजर आई। सो ये फ्यूजन और सूडो फ्यूजन बीट्स हैं। एक ये ईसीजी ट्रेसिंग है, इसको देखिएगा, 54 years old female with ischemic cardiomyopathy presents with palpitation for 1 year and after cardiac procedure. Please comment on the type and status of the device and give ECG findings. Okay, please give ECG findings. Okay. Device का भी बताएं, device कौन सी है और findings भी जरूर बताएं। डिवाइस का बताने के अलग नंबर हैं और फाइंडिंग्स मैं बार बार इस बात पर एम्फसाइज करता हूँ कि कोई भी टोस की मोडेलिटी हो, ईसीजी से लेके जस्ट एक्सरे तक और एको से लेके एंजियोग्राम तक, जो फाइंडिंग्स लिखने का तरीका है वो आपको ज़रूर आना चाहिए। उसके अपने मार्क्स होते हैं, अगर आप वो मिस करेंगे तो आपके मार्क्स कम हो जाएंगे और आप एक नंबर से आधे नंबर से उस स्टेशन में रह जाएंगे। ओके जी, सो CRT सबने कहा जी CRT है, एक तो बात है कुछ ने कहा CRT-D है, सर ये भी इस पर भी आप डिस्कस कीजिएगा, CRT-P लिखना होता है या CRT-D लिखना होता है, ये बड़ी कॉमन मिस्टेक है। अच्छा, आगे उन्होंने लिखा है कि जी वेंट्रिकुलर पेस्ट विद नॉर्मल इंट्रिंसिक बीट्स है, CRT विद एट्रियल फिब्रिलेशन है। अच्छा, एक और चीज़, हाँ फ्यूजन बीट्स का भी उन्होंने तस्करा किया कि फ्यूजन बीट्स नज़र आ रही हैं, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक है, पेसिंग स्पाइक्स हैं और ओके जी ठीक है। सो लेट्स नाउ डिस्कस दिस, बिल्कुल सही है, इसमें क्लू मौजूद है हमारे क्वेश्चन में कि 54 इयर्स ओल्ड फीमेल है विद इस्केमिक कार्डियोमायोपैथी, तो पहले तो क्लू ही है इसमें मौजूद है। अच्छा, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें ये है कि अगर हम देखें तो हमारा RR इंटरवल इररेगुलर है, सो पेशेंट इज नॉट इन साइनस रिदम, सो ये एट्रियल फिब्रिलेशन चल रही है और इसके साथ बाइवेंट्रिकुलर डिवाइस है, मतलब समझते हैं कि CRT विद AF के पेशेंट में डाली बाइवी डिवाइस। अब इससे प्रॉब्लम क्या आ रहा है, इससे प्रॉब्लम ये आ रहा है कि पेशेंट को AF के साथ फास्ट वेंट्रिकुलर रेट है और फास्ट वेंट्रिकुलर रेट की वजह से बहुत सारे कॉम्प्लेक्सेस हैं जो कि इंट्रिंसिक आ रहे हैं जैसे कि ये, और कुछ इन्हीं AC में से कुछ फ्यूजन वाले कॉम्प्लेक्सेस भी हैं और कुछ इंट्रिंसिक है। सो जब भी आप किसी को CRT लगाते हैं तो आपकी कोशिश ये होती है कि वो ज़्यादा वक्त पेस करें, अगर वो ज़्यादा वक्त पेस नहीं करेगी तो वो इफेक्टिव नहीं होगी, इट विल नॉट बी गिविंग एनी बेनिफिट इफ इट इज़ नॉट पेसिंग मोस्ट ऑफ द टाइम। तो बेसिकली प्रॉब्लम ये है कि पेशेंट को एट्रियल फिब्रिलेशन है, वन सेकेंड ये है कि एट्रियल फिब्रिलेशन का रेट फास्ट है जिसकी वजह से इसको बहुत सारी बीट्स आ रही हैं जो कि इंट्रिंसिक बीट्स हैं, फ्यूजन और कैप्चर बीट्स हैं। सो ये आपकी ECG फाइंडिंग्स ठीक हो गया, बिल्कुल सही। सो CRT डिवाइस है विद बाईवी पेसिंग AF एंड फास्ट वेंट्रिकुलर रेट एंड फ्यूजन बीट्स, सिर्फ इसमें यही देख लें कि बाईवी का जो हमारा एक्सेस है वो क्वेश्चन भी एड्रेस कर दें, हां जी, CRT CRTP या CRTD। आपकी आवाज किसी ब्रेक कर रही थी जी,
सर कैन यू हियर मी? सॉरी मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही। जी सर अब आ रही है आवाज? जी जी बिल्कुल सर जी। सीआरटीपी और सर सीआरटीपी देखिए जब भी आपको ईसीजी दी जाती है ना तो आप ये नहीं बता सकते कि ये हाँ जी जब भी आप ईसीजी आपको दी जाती है तो आप ये नहीं बता सकते कि ये सीआरटीपी है कि सीआरटीडी है। ईसीजी पे तो आप ये बता सकते हैं कि ये सीआरटी है। हाँ अगर आपको एक्सरे दिया जाए तो आप बता सकते हैं कि ये सीआरटीडी है कि सीआरटीपी। ठीक है सो बेहतर है कि आप उस पर तो कमेंट ना करें खाली ईसीजी पे कि ये सीआरटीडी है कि सीआरटीपी है कि अनलेस के कोई आपको शॉक लगता हुआ उसमें नजर आ रहा हो ईसीजी में। Beyond that आप नहीं बता सकेंगे। So I think if you write CRT that is sufficient और उसके साथ हम ये बता सकते हैं। So ये सिर्फ स्लाइड इसलिए रखी हुई थी कि हम देख लें कि हमारा एक्सेस जो है वो कैसे हेल्प करता है मतलब आर बी पेसिंग में एक्सेस कहाँ जाता है एल बी में कहाँ जाएगा और बाई बी पेसिंग में हमारा एक्सेस जो है वो अराउंड 100 डिग्रीज पे चला जाएगा। So ये थोड़ा सा हमें नॉर्मल वेदर नॉर्मल उसके साथ सो ये ईसीजी बहुत कॉमनली आ रही है हम नॉर्मल ईसीजी पे आ जाते हैं और ये आई थिंक मोस्ट ऑफ अस ऑलरेडी नो अबाउट दिस ईसीजी। दो तीन बस ईसीजी मैंने रखी हुई हैं फिर हम आगे चलेंगे। सो इस पे कोई कमेंट देना चाहेगा कि क्या? जी सो यू आर लुकिंग एट एन ईसीजी व्हाट इज द डायग्नोसिस नंबर 1 नेम 3 डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स ईसीजी के और फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या है। So let us, I'm ready to take the response. If anybody wants to come online, एक हाथ raise हुआ है, I don't know if by mistake है या volunteer है. Dr. Mariam, are you there? If you want to come online, you can unmute yourself right now. Sometimes by mistake भी होता है, पता नहीं लगता. Okay, I think by mistake है, so. जी सर आई एम गोइंग टू टेक अ लुक एट दी ओके वी हैव डॉक्टर दानिश हियर। डॉक्टर दानिश जी जी इट्स शोइंग रेगुलर वाइट कॉम्प्लेक्स टैकीकार्डिया शोइंग कैप्चर बीट इन 1, 2, 3, 4, 6 बीट इज अ कैप्चर बीट इन द रिदम स्ट्री एज वेल एज देयर इज एवी डिसोसिएशन एंड एटिपिकल आरबीबी। ओके थैंक यू डॉक्टर दानिश। ओके वेरी गुड जी। बेसिकली बहुत अच्छा आपने पिक किया कि ये वाली बीट जो है सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज अ टैकीकार्डिया नंबर 1 दिस इज अ ब्रॉड कॉम्प्लेक्स टैकीकार्डिया बट द कॉम्प्लेक्सेस आर नॉट एज ब्रॉड एज वी एक्सपेक्ट इन बीटी। बीएन एसोसिएशन इज देयर देयर इज कैप्चर बीट इज देयर सो इसमें ये दीज आर दी फाइंडिंग्स दैट वी वी गेट ब्रॉड कॉम्प्लेक्स है इट्स अराउंड 120 मिलीसेकंड राइट वेंट्रिकुलर्स आर मॉर्फोलॉजी है वी वन में लेफ्ट एक्सिस डेविएशन नैरो कॉम्प्लेक्सेस एंड एवी डिसोसिएशन इज देयर। सो दिस इज फेसिकुलर बीटी। फेसिकुलर बीटी की ना एक आधी ईसीजी हर टॉक्स में आ रही है आजकल ऑलमोस्ट एवरी ऑल्टरनेट टॉक्स में तो इसलिए मैंने ये दिखा दी सो दैट हम इसको रिफ्रेश कर लें। आई एम श्योर मोस्ट ऑफ अस नो इट ऑलरेडी। इसमें बस ये कि ड्यूरेशन हमारी थोड़ी सी शॉर्ट है फ्रॉम ए कन्वेंशनल बीटी इसमें 100 टू 140 मिलीसेकंड्स पे होगा। राइट बंडल पैटर्न है और एक्सेस जो है वो डिपेंड करता है कि कौन सा है। सो राइट बंडल विद लेफ्ट एक्सेस जो है ये पोस्टीरियर फेसिकुलर है और राइट बंडल विद राइट एक्सेस जो है ये एंटीरियर फेसिकुलर। ठीक है सो ये एक तो कॉमन ईसीजी थी इसलिए मैंने आपसे शेयर कर ली और एक कॉमन ईसीजी ये है जो अक्सर एग्जाम में आ रही है। सो इस पे कोई कमेंट करना चाहेगा? ओके सो वेरी नीट एंड क्लीन ईसीजी सर और डेफिनेटली मैं एग्री कर रहा हूँ जो लास्ट ईसीजी आपने दिखाई है बड़ी हाई यील्ड ईसीजी है और ये वाली ईसीजी भी वाकई बड़ी हाई यील्ड ईसीजी है। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम मैं ऑनलाइन देता हूँ। ओके तो अवैस ने वॉलंटियर किया है। डॉक्टर अवैस आर यू देयर? यस सर। So this is a broad complex regular tachycardia and we have to apply Brugada criteria in this.
So absence of RS complex. So there is RS complex, it's not absent. The R2S Snyder is less than 100. And I'm going to look for AV dissociation. So there is some, there is possible AV dissociation in 3, 6 and 12th complex. There is a possibility of AV dissociation. So this is most likely a VT. Okay. Okay. Thank you, Abbas. Thank you. Very good. It is a VT indeed. It's maybe an association, AV dissociation, very clear here. We can see it mostly here. Broad complexes. Uske ilawa, so heart rate hamara more than 100 ho gaya. QRS duration is more than 120. Left bundle morphology hai. Excess jo hai, wo 90 degrees ke around hai. Or ye AV dissociation hai. So this is RVOTVT. Or this treatment for this is ablation. Ye important hai ke LVOT aur RVOTVT mein aap ablation ka option zarur dein because ye this is what they expect to see in the answer. Theek hai. So we have another ECG. क्वेश्चन क्या होगा उसका फाइंडिंग्स पूछना चाहेंगे या इसकी फाइंडिंग्स ही बता दें. हां सॉरी मैं क्वेश्चन ओके मैं भूल गया हूं जी सर. दे आर आस्किंग मी टू टेक अ लॉन्ग टू प्रिपेयर अ लॉन्ग केस सेशन विद यू. अब इसका जवाब सर आप खुद ही दे दें सबको. इसके बाद देख लेते हैं इंशाल्लाह लॉन्ग केस सेशन का भी कर लेंगे इंशाल्लाह. सो लेट्स फर्स्ट फिनिश दिस. जी इसमें क्या क्या एनी वॉलंटियर देयर इज एनी वॉलंटियर और चैट बॉक्स एफिब विद डाइजॉक्सिन डाइजॉक्सिन टॉक्सिसिटी. और देखो डाइजॉक्सिन टॉक्सिसिटी जो है ना वो अगेन ये आपका रिफ्लेक्स बन गया फॉरन डायग्नोसिस पे जंप करने का. तो फाइंडिंग्स मैंने पूछी थी आप फाइंडिंग्स बताएं. आर आई इंटरवल कैसा है, एस टी डिप्रेशन कैसा है, कोई रिवर्स टिक साइन है या नहीं है, इस तरह की बातें पहले बताएं. तो रिवर्स टिक साइन ठीक है. हाँ बिल्कुल बहुत अच्छा पिक किया डॉक्टर साहब ने. सर प्लीज बताइएगा कंकेव अपवर्ड एसटी सेगमेंट है, एसटी सेगमेंट डिप्रेशन है, टी वे फ्लैटनिंग है, क्यूटीसी शॉर्ट है, डिजिटलिस का इफेक्ट ही है इसमें ईसीजी में और एएफ है ऑफ कोर्स कंसीडर. बिल्कुल सही है. सो अगेन दिस इज वन ऑफ द कॉमन ईसीजीज दैट मे कम और एक दिस इज वन ऑफ द लास्ट फॉर्मली दैट आई एम शेयरिंग. बाकी वो हुई है ओके ये भी काफी ज्यादा आ रही है और इसमें क्लू भी मौजूद है. सो हां सो इस पे मैं कोई रिस्क नहीं ले रहा क्योंकि ऑलरेडी वी हैव द आंसर देयर. तो इसमें एप्सिलॉन वेव हमें नजर आ रही है. तो जब एप्सिलॉन वेव आपको नजर आ रही हो तो आंसर इज क्लियर एआरवीडी और ये एप्सिलॉन वेव आपको V1 में से नजर आ जाती है जो कि इधर हमें ये बहुत अच्छी नजर आ रही है. सो कमिंग टू फ्यू एक्सेस जस्ट टू थ्री एक्सेस जी सर व्हाट वी हैव हियर कोई बताना चाहेगा. जी जी सो एक्सरे में आपको फाइंडिंग्स बता दें जी. एक्सरे में क्या है स्पॉट डायग्नोसिस एक्चुअली है. हां इसमें ओके जी वायरलेस परमानेंट पेसमेकर लूप रिकॉर्डर लीडलेस पेसमेकर लीडलेस पेसमेकर लीडलेस आईसीडी ओके वायरलेस पेसमेकर. एक्चुअली मुझे हंसी इसलिए आ रही क्योंकि वो जो टर्मिनोलॉजीज आप यूज कर रहे हैं आप सब पहुंच गए हैं वहां पे लेकिन जो लिखने का तरीका है ना वो सही नहीं है. माइक्रा अच्छा ठीक है माइक्रा है जी लीडलेस पेसमेकर है. सर बताइएगा कैसे लिखना है इसको. जी बिल्कुल ऐसे ही लीडलेस पेसमेकर ही है. लीडलेस पेसमेकर अभी तक सिंगल चैम्बर ही है जो अवेलेबल है कमर्शली. सो एक वो यहाँ आपको एक स्पेसिफिकेशन सी नजर आएगी बुलेट शेप आरबी एपेक्स के अराउंड ठीक है. सो अगेन अनदर ईसीजी शोइंग द सेम थिंग. क्वेश्चन है सर व्हाई नॉट लीडलेस आईसीडी. यार आईसीडी लीडलेस को मेरे कॉलेज में नहीं है. मुझे भी मेरे में भी नहीं है अभी तक कोई डिटेल्स आईसीडी दुनिया में अभी तक नहीं है. सब कोटेनियस आईसीडी है. हां सो वी कैन डिस्कस इट वो शायद मे बी हां अभी करते हैं. सो देयर इज अनदर
60 years old male with heart failure, please give your findings. Clear, straightforward question. Isme kya nazar aa raha hai? Haan ji, isme kya nazar aa raha hai? Bilkul sahi baat. LVAD nazar aa raha hai ji, comment mein aa raha hai. LVAD ICD. Nahi ji, LVAD CRDD. So hamare paas yahan 3 wires hame jaati nazar aa rahi hain aur jab bhi hum dekhein bahut high quality x-ray nahi aayegi, lekin jab bhi hame coils nazar aaye is tarah ki, so iska matlab hai ki ye koi defibrillation device hai. क्योंकि डिफिब्रिलेशन कॉइल्स ही नहीं है, मतलब बाकी तो तार तो आ ही रही है लेकिन उसके ऊपर एक वाइट सेगमेंट इस तरह के नजर आए, और मोस्टली दो होते हैं, एक इधर और एक आरवी के साइड पे होता है. सो इसका मतलब है कि डिफिब्रिलेशन डिवाइस है और 3 वायर्स हैं जो कि इसको एक से और क्लियर होता तो हमें और भी अच्छा नजर आता. सो CRTD है विद एल्बर्ट, ठीक है. और यहाँ हम CRTD कह सकते हैं कि हमें पता है कि ये डिफिब्रिलेशन कॉइल है. सो यहाँ हमें एक्सरे में जब भी आएगा वहाँ हमें CRTD और CRTP हम बता सकते हैं कि जब ये कॉइल्स हमें नज़र आ रहे हों तो CRTD है, और अगर 3 वायर्स के साथ कॉइल्स नहीं है तो वो CRTP है. लेकिन ECG में बताना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, ठीक है. सो ये एक और डिवाइस है, 60 years old diabetic lady with CKD and rheumatoid arthritis and repeated syncope. What are the findings? Very interesting. ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा चेस्ट एक्सरे, और ये तो बिल्कुल देखते पहचान जाना चाहिए और पहचान लिया है. सबक्यूटेनियस ICD, सबक्यूटेनियस ICD, सबक्यूटेनियस ICD. सबक्यूटेनियस ICD है, ये ICD पड़ा होगा, ठीक है. और ये वही उसका डिफिब्रिलेशन कॉइल है, और बेसिकली ये जो है स्किन के नीचे, बल्कि रादर मसल के नीचे यहाँ लेफ्ट साइड पे डाला हुआ है. क्यों डाला हुआ है? इसलिए कि ये पेशेंट बहुत अनस्टेबल है और ये प्रोसीजर टॉलरेट नहीं कर सकता, ये ही इज हैविंग BF. और यहाँ से सबक्यूटेनियस टनल बना के और फिर यहाँ एक सबक्यूटेनियस टनल और बना के इस लीड को डाला हुआ है. सो इसका जो क्वेश्चन एक पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है, और ये वाइबा में भी पूछा जाता है कि सबक्यूटेनियस ICD का नुकसान क्या है. फायदा तो है कि जी आप बहुत सिक पेशेंट में डाल देंगे और डिफिब्रिलेट कर देंगे. सो व्हाट इज माय क्वेश्चन इज के व्हाट इज द इसका कैवियट क्या है, इसका प्रॉब्लम क्या है, नुकसान क्या है, जो लेट मी टेक अ रिस्पांस. इनअप्रोप्रिएट शॉक्स होंगे सर इसमें, या इट कैन नॉट पेस इन्फेक्शन, स्किन बर्न. सो पेस नहीं कर सकता, सबसे इंपॉर्टेंट बात इसकी है कि ये पेस नहीं करेगा. इट्स अ शॉकिंग डिवाइस होगी. सेकेंड ये है कि इसका जो पेसिंग थ्रेशोल्ड है वो ज़्यादा होगा उसकी नस्बत. और थर्ड ये है कि इनअप्रोप्रिएट शॉक्स भी लग सकते हैं, थोड़ा सी पॉसिबिलिटी है. लेकिन बहरहाल सबसे बड़ा जो मेरी नज़दीक है वो ये कि पेसिंग का इशू है, पेस नहीं करेगा ये, ठीक है. अच्छा जी, ये क्या चीज़ है जी? बिल्कुल, ये क्या है जी? ILR. ILR, ओके सर. सो ये इंटरनल लूप रिकॉर्डर है, बिल्कुल. दिस इज एन इंटरनल लूप रिकॉर्डर, और ये सबक्यूटेनियसली प्लेस किया गया, ये हार्ट के ऊपर अंदर नहीं है, सबक्यूटेनियस स्किन के नीचे है. और ये क्या करेगा? दिस इज गोइंग टू हैव अ लॉन्ग टर्म रिकॉर्ड, हमारी जो इलेक्ट्रोग्राम्स हैं उनको लॉन्ग टर्म रिकॉर्ड करता जाएगा. ECG का लॉन्ग रिकॉर्डिंग, इंटरनल लूप रिकॉर्डर. तो ये इसकी तस्वीर है. सो थैंक यू वेरी मच. मोर और लेस हमारा जो आई होप आई हैव कवर्ड फ्यू थिंग्स, थोड़ा सा क्योंकि मेरा भी ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है इसका ऑनलाइन क्लास का, तो आई मे हैव मिस्ड फ्यू थिंग्स. हो सकता है मैं उतना अच्छा एक्सप्लेन ना कर सकाऊँ, लेकिन ये अनफॉर्चुनेटली सारी ऑनलाइन क्लासेस का यही प्रॉब्लम है ऑल ओवर दी वर्ल्ड के दे आर नॉट वेरी इंटरेक्टिव. जो पर्सनल इंटरेक्शन है उसको तो रिप्लेस नहीं कर सकती. सो आई अपोलोजाइज फॉर दी जो हमारे उसमें एक तरह की वीकनेस है ये, दैट्स उसको हम एक क्रॉस नहीं कर सकते. लेकिन ये है कि हमने कोशिश की है कि हम सिंपल रहें. बहुत से क्वेश्चन जो आप पूछ रहे थे और जहाँ आप जा रहे थे, मैं जहाँ जिनके आंसर्स मैंने नहीं दिए वो मैंने जानबूझ के नहीं दिए. और वो मैंने इसलिए नहीं दिए कि एट टाइम्स हम एक शख्स को क्लियर करने के लिए 10 लोगों के लिए हम चीज़ें कॉम्प्लिकेट कर देते हैं. सो कई दफ़ा ये होता है कि जब हमें एक दरमियाने दर्जे की चीज़ आती होती है तो हम बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं, एंड एट टाइम्स वेन वी डू अ लॉट देन वी आर लेस कॉन्फिडेंट. सो आई थिंक हमें इतना अभी करना है कि हमारे एग्जाम के लिए हमें कन्फ्यूजन ना हो.
और आगे अल्लाह ताला ने हमें अल्लाह ताला लंबी जिंदगी दे प्रोफेशनल लाइफ एंड वी कैन लर्न मोर एंड मोर इन आवर प्रोफेशनल लाइफ. विद दैट आई थैंक यू वेरी मच. सबसे ज़्यादा डॉक्टर हसीब का शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने ये अरेंज किया सारा कुछ फॉर मेकिंग ऑल दी अरेंजमेंट्स एंड सेकेंडली हाई नून वालों ने जिन्होंने मेड इट पॉसिबल फॉर ऑल ऑफ अस. और अपने ऑडियंस का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने पेशेंटली इतना लेट नाइट जबकि हमारा सेशन भी लेट हो गया था थोड़ा सा हमें टॉलरेट भी किया. सर बहुत शुक्रिया आपका कि आप इतनी लेट नाइट तक बैठे हुए हमारे साथ. हमारी तो मजबूरी है बैठना लेकिन आपकी शफकत है और आपकी मोहब्बत है कि आप उस पेन को फील करते हैं जो स्टूडेंट्स इस वक्त एंग्जाइटी से और टेंशन से गुजर रहे होते हैं एग्जाम्स की वजह से. सो आई एम वेरी थैंकफुल. मैं अपनी तरफ से भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनकी तरफ से भी शुक्रिया अदा करता हूँ. और जो दुआओं का और थैंक्स का सिलसिला चैट बॉक्स के अंदर मैं देख रहा हूँ अपने सामने एक लाइन लगी हुई है. तो सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका. इतनी देर तक आपने वेट किया और आज थोड़ा वो लाइट का प्रॉब्लम हो गया तो इस वजह से उसके लिए मैं अपोलोजाइज करता हूँ कि लेट सेशन स्टार्ट किया और आपको वेट करना पड़ा. एंड विद दिस एक चीज बस कहना चाहूँगा लास्ट टू आवर कैंडिडेट्स हु आर प्रिपेयरिंग एग्जाम. ये चीज़ जहन में रखिएगा कि आप लोग जब एग्जाम देने आते हैं तो आप लोगों को एग्जामिनर्स से ज़्यादा आता होता है. फर्क सिर्फ ये होता है कि आप टेबल की दूसरी तरफ बैठे होते हैं. सो नेवर लूज योर कॉन्फिडेंस. आप लोग नॉलेज में कभी कम नहीं होते. इट्स ओनली द कॉन्फिडेंस दैट मैटर्स. कई दफ़ा हमें कम आता है लेकिन हम कॉन्फिडेंस के साथ प्रेजेंट कर देते हैं तो हम पास हो जाते हैं. और वहाँ जो मेजॉरिटी हमारे एग्जामिनर्स हैं वो ये देखने की कोशिश कर रहे होते हैं कि क्या इसमें कंसल्टेंट वाली टच है या नहीं. अगर उसको लगता है कि इसको कंसल्टेंट वाली टच है इसमें तो वो पास हो जाता है इवन विद मिनिमल नॉलेज. सो इसलिए आप लोगों ने कॉन्फिडेंस को रखना है मेंटेन. इफ यू आर कॉन्फिडेंट द चांसेस आर दैट यू गोइंग टू गेट थ्रू. विद दैट ऑल द बेस्ट बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम. थैंक यू सर. आपके लिए लास्ट कमेंट है डॉक्टर. मैं आई वुड लाइक टू नेम द डॉक्टर. डॉक्टर सानिया का कमेंट है. डॉक्टर शहजाद इज वन ऑफ द मोस्ट हंबल पर्सन वी हैव कम अक्रॉस ड्यूरिंग आवर ट्रेनिंग एंड द बेस्ट चॉइस फॉर ईपी केसेस. और इसके साथ मैं सेशन खत्म करूंगा. थैंक्स टू हाइनून फार्मा और प्रोफेसर जुबैर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग विद अस. सो वी विल मीट इन अनदर वेबिनार. टिल देन अपना ख्याल रखिएगा. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.